So hello everyone, a very good evening to everyone. So this is a course for UPSC CSE examination, and in this course the theme is Let's Crack UPSC CSE. And under this theme we are dealing with the RISE 2.0. RISE 2.0 क्या है? RISE 2.0 एक 80 days का prelims based course crash course है, जिसके अंदर different educators आपको different subjects पढ़ाते हैं, right? So my job is to do the current affairs, ठीक है? My job is to make you perfect on the current affairs. और current affairs में हम काफी चीजें पढ़ चुके हैं, अब अपना last session चल रहा है current affairs का, and I will take 3 to 4 classes to cover this one, right? And this is science tech, science and technology is very very important, ठीक है? अब ये समझिए कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर डिफरेंट कॉन्सेप्ट होंगे, वो भी अपन को इसके अंदर अंडरस्टैंड करने पड़ेंगे, तभी जाकर अपन क्या कर पाएंगे, करंट अफेयर्स समझ पाएंगे. तो प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड, दिस इज गोइंग टू बी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लेक्चर्स फॉर यू, ठीक है? और अगर आप इतना भर भी कर लेंगे साइंस टेक के अंदर, ठीक है, और इसको अच्छे से समझ लेंगे, समझते हुए इसको कर लेंगे, तो दैट इज इनफ फॉर योर साइंस टेक, राइट? बिकॉज मेजोरिटी ऑफ द क्वेश्चन, ठीक है, आई एम नॉट क्लेमिंग दैट वन, बट if we look at the previous trends, then majority of the questions are coming from the science tech on science tech from the current affairs only, right? So current affairs यहाँ पर आपका पूरा हो जाएगा, ठीक है, डिटेल के अंदर. तो RISE 2.0 के अंदर अपन साइंस टेक का करंट अफेयर्स पढ़ेंगे, राइट? सो बिफोर स्टार्ट, इफ यू वॉन्ट टू क्रैक द यू पी सी सी एस सी विद इंडियाज लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म, दैन हेयर इज द गेट सब्सक्रिप्शन लिंक दट यू विल फाइंड ऑन एन अकेडमी वेबसाइट एज वेल एज एन अकेडमी एप्लीकेशन. एंड आफ्टर टेकिंग द सब्सक्रिप्शन यू विल गेट फॉलोइंग फीचर्स like daily live classes, structured courses, live test and quizzes will be there, and unlimited access means you can watch the videos as many as time you like, right? So you can prepare. An academy is a big team, see, and 80 plus top educators are there on the an academy. If you want to prepare with an academy, then 80 plus top educators are there in service of yours, right? So you can see this one. And these are the different courses on an academy. You can see this one, polity, geography, science tech, environment, ecology, and each and every courses that are related to UPSC CSE will be provided by an academy. Okay, so this is a charge sheet. For 1 year it will cost you around 44,000, and for 2 years it will cost you around 64,000. And live DB is the code. If you type this code live DB, then you will get 10% discount. So effective prices for 1 year is 39,600, and for 2 years it is 57,600. Right, so 39,600, 57,600, and if you use this code live DB, you will get my guidance. TM, I will give you complete guidance how to use this platform and all. Right, so this is about the what an academy plus subscription, and there is one more innovations. Right, so these are the different courses that you will get on an academy subscription. 80 plus top educators will be there. There is one more innovation on an academy, that is an academic iconic subscription. Ab iconic subscription matlab kya hai? It will provide you mentorship program also, right? Along with the plus classes, you will get the mentorship program also. High intensity workshop in which study tracker is there, answer writing skills, ऐसे राइटिंग स्किल्स, ठीक है, कैसे अपना शेड्यूल बनाया जाता है, किस तरह से प्रिपेयर करा जाता है, ईच एंड एवरी पॉइंट पे आपको एक पूरी टीम जो होगी, मेंटर की टीम, मेंटरशिप मेंटर्स की टीम, वो आपको गाइड करेगी, राइट? एंड दिस आर द स्टडी बूस्टर सेशंस, राइट? देखिए, एंड दिस आर व्हाट, दिस आर द डिफरेंस बिटवीन प्लस सब्सक्रिप्शन एंड आइकनिक सब्सक्रिप्शन. आइकनिक सब्सक्रिप्शन में आपको कुछ मिल जाएगा, ठीक है, जैसे पर्सनल कोच भी आपके पास होगा 24 आवर्स के लिए, डेली मेंस, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस, स्टडी प्लानर, पर्सनलाइज फीडबैक, ये सब चीज़ें आपको होगा. किस तरह से आपको प्रिपरेशन करनी है, किस तरह से ट्रैक करना है, आपको प्रिपरेशन सही डायमेंशन में जा रही है नहीं जा रही, ये सब कुछ आइकनिक सब्सक्रिप्शन के अंदर आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा. एंड फॉर 2 ईयर्स इट विल कॉस्ट यू अराउंड 89,000. इफ यू टाइप दिस कोड लाइव डी वी, यू विल गेट 10% डिस्काउंट, मीन्स इफेक्टिव प्राइस विल भी 89,600. For what? For 89,100. For what? For the 2 years. 2 years के अंदर आपको mentorship plus an academy plus subscription will also be there. ठीक है, और जो भी serious preparation कर रहे हैं students, ठीक है, वो 2 years का subscription ले सकते हैं, ठीक है, if they are beginners, ठीक है, और अगर beginners नहीं है तो 1 month का subscription ले सकते हैं. 1 month का subscription will cost you around 57,600, right? After the typing this code live dev. So this code is going to be very very important for you, live dev code. And my courses that are, these are the two courses. And 7 PM पर ये क्लासेस चलती हैं अपनी. आज का क्लास इसका था विपिन चंद्रा क्लास, बट वी आर टेकिंग व्हाट, वी आर टेकिंग साइंस टेक बिकॉज ऑफ द व्हाट, बिकॉज ऑफ योर प्रीलिम्स इज कमिंग सून. सो हम इसको हॉल्ट पर रख रहे हैं, ठीक है, और कुछ समय बाद हम वापस इसको स्टार्ट करेंगे, राइट? सो देखिए, एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है आपके लिए, एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट. मैराथन सेशंस होंगे, 2 मैराथन सेशंस होंगे. तो बिफोर प्रीलिम्स, बिफोर गोइंग इन द प्रीलिम्स एग्जामिनेशन, यू हैव टू वॉच दिस वन, दिस इज मैंडेटरी थिंग्स. मैराथन सेशन नंबर 1 एट 6 सितंबर, मैराथन सेशन नंबर 2 एट 13 सितंबर. दिस मैराथन सेशन विल कवर कंप्लीट इकोनॉमिक्स फॉर द प्रीलिम्स एग्जामिनेशन. इज दिस क्लियर टू एवरीवन? सो प्लीज गिव मी थम्स अप सो दैट वी कैन स्टार्ट द लेक्चर.
फर्स्ट थिंग फर्स्ट, ग्रेविटेशनल लेंसिंग। अब इसके अंदर ये समझिए आपको, ये जो आपका साइंस टेक है इसके अंदर अपन को थोड़े कंसेप्ट भी समझने होंगे। अब ग्रेविटेशनल लेंसिंग एक बहुत अच्छा कंसेप्ट है जो कि हमको समझना है, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है पहले अपन ये देख लेते हैं, फिर वी विल अंडरस्टैंड द कंसेप्ट, राइट। तो गिव मी अ थम्स अप इफ एवरीथिंग इज ओके सो दैट वी कैन स्टार्ट द लेक्चर। चलिए, तो ये क्या है ग्रेविटेशनल लेंसिंग, क्या है? देखिए, द फिनोमिना अकर्स व्हेन ह्यूज अमाउंट ऑफ मैटर, मतलब एक बहुत बड़ा मासिव मैटर है, ठीक है, ऑब्वियसली स्पेस के अंदर। देखो यार, साइंस टेक के अंदर आपको क्या करना होगा, इमेजिनेशन में जाना होगा, थोड़ा इमेजिनेशन में जाकर, थोड़ा रियलिटी में रहकर इस तरह से समझना पड़ता है साइंस टेक। तो एक समझो, एक मैसिव गैलेक्सी और क्लस्टर है, क्रिएट्स ए ग्रेविटेशनल फील्ड, ग्रेविटेशनल फील्ड क्रिएट कर रहा है ना, दैट डिस्टॉर्ट एंड मैग्नीफाइज, जो डिस्टॉर्ट करता है और मैग्नीफाई करता है किसको, लाइट को, फ्रॉम द ऑब्जेक्ट बिहाइंड इट बट इन द सेम लाइन ऑफ साइट, कुछ भी समझ में नहीं आया डेफिनेशन से, ठीक है। तो लेट्स अंडरस्टैंड व्हाट इज दिस ऑल अबाउट, राइट। चलिए, तो देखिए, अब ये देखिए ग्रेविटेशनल लेंसिंग क्या है, ये समझिए। देखो, हम पहले देखते हैं सिंपल लेंस क्या है, ठीक है। तो सिंपल लेंस अगर हम देखेंगे, दिस इज ए कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है। देखो, हमारी आंख की आदत क्या होती है, नेचुरल थिंग क्या होता है, नेचुरल अगर नेचर की बात करें हम, तो हमारी आंख ऐसे समझती है, हमारी आई ऐसे समझती है कि जो लाइट होती है वो स्ट्रेट लाइन में चलती है, लाइट हमेशा स्ट्रेट लाइन में चलती है। देखो, ये कॉन्सेप्ट हमने कई बार पढ़ा हुआ कॉन्वेक्स का, पर आज हमको आपको अच्छे से समझाते हैं। ये ऐसे समझती है आई की लाइट हमारी हमेशा स्ट्रेट लाइन के अंदर चलती है, ठीक है, कि लाइट ट्रेवल्स इन द स्ट्रेट लाइन, हमने पढ़ा भी होगा। अब देखो, अगर हम इसके अंदर लेंस लगा दें, जैसे मान लीजिए हम इसको देख रहे हैं, ठीक है, हम किसी भी चीज़ को देखते हैं, तो अगर हम इसके अंदर मान लीजिए लेंस लगा देते हैं, इसके आगे आई के आगे लेंस लगा देते हैं, तो ये जो होती है ना, ये लेंस क्या करती है, इस चीज़ को इस तरह से कर देगी, ठीक है। देखिए, डिस्टॉर्ट कर दिया किसको, रेज को, जो भी आप अपनी आँख से लाइट आ रही है उसको डिस्टॉर्ट कर दिया, ठीक है। एंड एज ए रिजल्ट हमको क्या मिलता है, एज ए रिजल्ट क्या होगा, जैसे ये देखिए लाइट स्ट्रेट में चलनी थी पर ये डिस्टॉर्ट हो गई। अब जो हमको दिखेगा ये मैग्नीफाइड दिखेगा, दिस इज द मैग्नीफाइड ऑब्जेक्ट, ठीक है। क्यों? क्योंकि लाइट क्या हो गई, डिस्टॉर्ट हो गई। और हमारी क्या आँख सोचेगी, हमारी आँख सोचेगी कि लाइट स्ट्रेट लाइन के अंदर चल रही है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है, देखिए कि जो लाइट थी वो इस तरह से जानी थी, ठीक है। अगर मान लीजिए लेंस नहीं होता तो इस तरह से हमको ये दिख जाता, ये ऑब्जेक्ट इस तरह से दिख जाता, बट हमको ऑब्जेक्ट बड़ा दिख रहा है। क्यों दिख रहा है? क्योंकि ये जो लाइट थी वो मैग्नीफाइड हो गई, ठीक है, ये डिस्टॉर्ट हो गई इस लेंस के कारण, डिस्टॉर्ट हो गई। और डिस्टॉर्ट होने के कारण क्या हुई, इस लेंस के कारण डिस्टॉर्ट होने के कारण हमको ये जो है ऑब्जेक्ट जो है वो बड़ा दिखने लग गया है, मैग्नीफाइड दिखने लग गया है, ठीक है। तो ये डिस्टॉर्ट हो गई है लाइट, और हमारी आँख सोचती कि हमेशा स्ट्रेट लाइन में चलती है, तो हमारी आँख स्ट्रेट लाइन में चल रही है, ठीक है, ये लाइट स्ट्रेट लाइन के अंदर चल रही है। तो इससे क्या होगा, इससे ये बड़ा दिखने लग जाएगा, फ्लावर बड़ा दिखने लग जाएगा। एक्चुअल में फ्लावर ये है, बट लेंस के कारण बड़ा दिखने लग जाएगा। दिस इज व्हाट, दिस इज द मैग्नीफाइंग लेंस, और ये जो लेंस है दैट इज कॉन्वेक्स लेंस। इज दिस क्लियर टू एवरीवन? वॉइस इको हो रहा है, ओके। ठीक है, ये क्लियर है। अब देखिए, अब क्या होता है, अब अगर हम ये देखेंगे कि ग्रेविटेशनल फोर्स क्या होता है, आइंस्टीन का जो ग्रेविटेशनल फोर्स का थ्योरी है वो समझो क्या है, कि अगर एक मास, बड़ा मास है, एक मैसिव बॉडी है, ठीक है, उसको वो क्या करता है, उसको अगर हम टाइम स्पेस के वेब के अंदर रखते हैं तो इस तरह से एक मैसिव बॉडी है। कोई भी अगर आप कपड़े के ऊपर, ठीक है, कोई भी क्लोथ के ऊपर अगर आप बड़ा बॉल रख दोगे तो क्लोथ थोड़ा सा नीचे हो जाएगा, ठीक है, और वो क्या करेगा, अगर उसके आसपास कोई छोटा ऑब्जेक्ट होगा तो उसको अट्रैक्ट करेगा। दिस इज व्हाट, दिस इज द ग्रेविटेशनल फोर्स, ठीक है, ये ग्रेविटेशनल फोर्स होता है, दिस इज द ग्रेविटेशनल फोर्स। अब इस ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण स्पेस और टाइम का वेब है, देखिए स्पेस और टाइम का वेब है वो डिस्टॉर्ट हो गया ना, पहले तो ऐसा था, अब कैसे हो गया, डिस्टॉर्टेड स्पेस एंड टाइम का वेब हो गया। तो इसके आसपास, इस स्पेस के आसपास से कोई भी लाइट जाएगी, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगी, वो डिस्टॉर्ट हो जाएगी, और उस डिस्टॉर्शन के कारण क्या हो सकता है, उस लाइट, ये मैग्निफिकेशन हो सकता है, मैग्निफाई हो जाएगा इसके कारण। तो दिस इज नोन एज वॉज ग्रेविटेशनल लेंसिंग, मतलब कि जो यूनिवर्स है हमको एक बना बना एक लेंस प्रोवाइड कर रहा है। कैसे लेंस प्रोवाइड कर रहा है, देखिए ग्रेविटेशनल फोर्स जो है, मासिव बॉडी जो है उसके चारों तरफ जो ग्रेविटेशनल फोर्स है, ये समझ में आ रहा है बच्चों, मैसिव बॉडी के चारों तरफ जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो लाइट को डिस्टॉर्ट कर दे रहा है,
अब लाइट को डिस्टॉर्ट करने से क्या होगा, लाइट को डिस्टॉर्ट करने से जो ऑब्जेक्ट हमको दिख, जो ऑब्जेक्ट है वो मैग्नीफाइड फॉर्म के अंदर हमको दिखने लग जाएगी। देखिए कहने का मतलब क्या है, अपन एक बार वापस की डेफिनेशन देखते हैं फिर मैं आपको बताता हूँ। द फिनोमेना वेयर ए ह्यूज मास ऑफ द मैटर, एक बहुत बड़ा मैटर है वो क्या कर रहा है, वो स्पेस एंड टाइम को डिस्टॉर्ट कर रहा है, सच एज ए मैसिव गैलेक्सी और द क्लस्टर ऑफ गैलेक्सीज क्रिएट ए ग्रेविटेशनल फील्ड, ग्रेविटेशनल फील्ड क्रिएट कर रहा है आपस में पास में, जैसे अपन ने देखा था ग्रेविटेशनल फील्ड कैसे क्रिएट कर रहा है, बाय डिस्टॉर्टिंग द व्हाट, डिस्टॉर्टिंग द टाइम एंड स्पेस वेब, वेब टाइम और स्पेस के वेब को डिस्टॉर्ट करके वो क्या कर रहा है, वो उस तरह से कर रहा है। ठीक है, तो आप कोई भी कपड़ा लीजिए, कपड़े के ऊपर एक बॉल डालिए, तो बॉल थोड़ा भारी होना चाहिए तो वो कपड़ा थोड़ा नीचे हो जाएगा, ठीक है, और उस कपड़े की एज के ऊपर कुछ भी रखेंगे आप तो उसको अट्रैक्ट करेगा, दैट इज द ग्रेविटेशनल फोर्स। ठीक है, तो इस तरह से ग्रेविटेशनल फील्ड कर रहा है, दैट डिस्टॉर्ट्स एंड मैग्नीफाइज द लाइट फ्रॉम द ऑब्जेक्ट, और ऑब्जेक्ट जो उसके पीछे ऑब्जेक्ट है उसकी लाइट जो आनी चाहिए थी वो स्ट्रेट आनी चाहिए थी, पर इस स्पेस एंड टाइम, क्योंकि स्पेस एंड टाइम डिस्टॉर्ट है तो इस तरह से लाइट आएगी। ठीक है, देखिए दिखाते हैं आपको, देखिए कि एक सन है, ठीक है, सन है मतलब ये है, देखिए सन, ठीक है, इसके पीछे एक स्टार है, इसके जस्ट पीछे एक स्टार है, इधर देखो ये जस्ट पीछे एक स्टार है, ठीक है, एंड यहां पर अपन को अर्थ दिख रहा है। ठीक है, अब अपन को एक्चुअल में क्या होना चाहिए, स्टार अपन को नहीं दिखना चाहिए बिकॉज इट इज बिहाइंड द सन, ये समझ में आ रहा है बच्चों, इट इज बिहाइंड द सन, पर सन के आसपास जो भी ग्रेविटेशनल फील्ड है ना, ग्रेविटेशनल फील्ड बन रहा है, क्यों, क्योंकि इसने टाइम और स्पेस को, देखो टाइम और स्पेस को इधर देखो, टाइम और स्पेस को, स्पेस के वेब को इसने क्या करा है, इसने डिस्टॉर्ट कर दिया है। ठीक है, तो आसपास का जो भी लाइट होगा वो डिस्टॉर्ट हो जाएगा, लाइट आनी कैसे चाहिए थी, लाइट इस तरह से रुक जानी चाहिए थी यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर रुक जाएगी लाइट, पर ये वाली जो लाइट होगी ना वो डिस्टॉर्ट हो जाएगी और डिस्टॉर्ट होके अर्थ के पास पहुंच जाएगी, बिकॉज यहाँ पर जो आसपास जो टाइम एंड स्पेस का वेब है वो भी डिस्टॉर्टेड है, वो लाइट को डिस्टॉर्ट कर देगा। इज दिस क्लियर टू एवरीवन, प्लीज लेट मी नो दैट दिस इज क्लियर, इससे ही समझ में आ रहा है, जैसे ये मासिव बॉडी है, ये टाइम और स्पेस के जो स्पेस है उसको क्या कर रही है, स्पेस के वेब को डिस्टॉर्ट कर रही है, मतलब ये जो पहले सिंपल इस तरह का प्लेन था वो अब बॉल को रखने से इस तरह से हो जाएगा, वेब की फॉर्म, वेब जो होगा इस तरह से हो, तो इसके आसपास से जो भी लाइट जाएगी ना, इसके आसपास मान लो यहां, यहां पर लाइट, वो लाइट ऐसे घूम कर जाएगी, जैसे कि अपन ने यहां पर देखा कि लाइट जो है, ये स्टार, एक्चुअल पोजिशन ऑफ स्टार शुड नॉट बी सीन, ठीक है, ये अपन को, अब ये स्टार की लाइट क्या आ रही है, ये इस तरह से घूम कर आ रही है, अब हमको क्यों दिख जाएगी, क्योंकि हमारी हमारी आंख क्या बोलेगी, हमारी आंख बोलेगी भाई स्ट्रेट लाइन में चलना है, तो हमको अपेरेंट पोजीशन यहां पर दिखेगा, जैसे कि हमने देखा था कि वो जो पर वो लेंस था उसके उसके अंदर जो अपना लेंस था उसके अंदर बड़ा दिख रहा था। ठीक है, आई होप दिस इज क्लियर। ठीक है, तो दिस इज ग्रेविटेशनल लेंसिंग, ये ग्रेविटेशनल लेंसिंग है जिसके अंदर अपन क्या करते हैं, ग्रेविटेशनल लेंसिंग की, इट इज ए फिनोमेना व्हेन ए ह्यूज अमाउंट ऑफ मैटर, जैसे कि सन था यहां पर, ठीक है, और यहां पर स्टार था, ठीक है, सच एज ए मासिव गैलेक्सी और द क्लस्टर ऑफ गैलेक्सी क्रिएट्स ए ग्रेविटेशनल फील्ड, ये ग्रेविटेशनल फील्ड क्रिएट कर रहा है, कैसे कर रहा है, डिस्टॉर्ट करके किसको, स्पेस एंड टाइम के वेब को, ठीक है, दैट डिस्टॉर्ट्स एंड मैग्नीफाइज द लाइट, अब यहां से लाइट आनी थी, यहां पर रुक जानी थी लाइट, पर यहां पर क्योंकि वेब जो है वो डिस्टॉर्टेड है तो लाइट इस तरह से जाएगी और हमारे पास जो आएगी हम सोचेंगे कि भाई यहां पर है ये जो है स्टार, यहां पर हमको इस तरह से दिख जाएगा और जो स्टार इसके पीछे छुपा होता है वो हमको दिख जाएगा और वो भी मैग्नीफाइड फॉर्म के अंदर दिखेगा, जैसे कि हमने इसके अंदर देखा था, राइट, जैसे कि हमने इसके अंदर देखा था, ये देखिए ये क्योंकि लाइट डिस्टॉर्ट होकर आ रही है हमारे पास, ठीक है, तो हमने इसी लाइट को मान लिया था हमारी आंख ने, बिकॉज लाइट ट्रेवल्स इन द स्ट्रेट लाइन, ठीक है, और ये हमको बड़ा दिख रहा था, ठीक है, दिखना चाहिए था ऐसा पर ये बड़ा दिख रहा था क्योंकि लेंस के कारण ये बड़ा हो गया है, ठीक है, लेंस के कारण ये जो लाइट है वो इस तरह से हो गई है, तो अब जो हमको आई को दिखेगी वो भी क्या दिखेगी, स्ट्रेट लाइट दिखेगी, दिस इज द मैग्नीफाइंग लेंस कॉन्सेप्ट, मैंने आपको इसको इसके अंदर बता दिया, इस थ्योरी के अंदर बता दिया, आई होप यू आर ऑल क्लियर अबाउट द ग्रेविटेशनल लेंसिंग, तो दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रेविटेशनल लेंसिंग, तो इसके अंदर क्या होता है, एक मासिव ऑब्जेक्ट है उसके आसपास कोई ऑब्जेक्ट होगा, ठीक है, तो उसकी लाइट्स डिस्टॉर्ट हो जाएगी और डिस्टॉर्ट होकर हमको वो लाइट वो क्या करेगा, मैग्नीफाइड फॉर्म के अंदर दिख जाएगा, तो हमको टेलीस्कोप लगाने की जरूरत नहीं है, हमको मैग्नीफाइड फॉर्म के अंदर दिखेगा, अगर मान लीजिए किसी के आसपास किसी भी कोई बड़ा गैलेक्सी है जो कि डिस्टॉर्ट कर सकता है उसकी लाइट को, तो हमको वो दिखेगा, राइट।
ठीक है, रिसेंटली नासा अनाउंस दैट दे प्लान टू इन्वेस्टिगेट हाउ न्यू स्टार्स आर बॉर्न, कैसे न्यू स्टार बॉर्न होते हैं। फॉर दिस दे विल टेक द हेल्प ऑफ द नेचुरल फिनोमेना, ये नेचुरल फिनोमेना, इसमें टेलीस्कोप लगाने की जरूरत नहीं है, दैट इज नोन एज ग्रेविटेशनल लेंसिंग। ठीक है, दिस प्रोग्राम इज कॉल्ड द टेम्पलेट्स, इस प्रोग्राम को टेम्पलेट बोला गया है। तो आपसे पूछ सकते हैं ग्रेविटेशनल लेंसिंग क्या है, टेम्पलेट क्या है, ये भी पूछ सकते हैं व्हाट इज द प्रोग्राम टेम्पलेट रिलेटेड टू, और फर्स्ट ऑप्शन होगा ग्रेविटेशनल लेंसिंग। समझ में आ रहा है? तो इस तरह से आपका क्वेश्चन आ सकता है। आई होप मैं समझाने में समर्थ रहूंगा आपको और आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा ये, राइट। तो देखिए, दिस लार्ज सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स विल मैग्निफाई द लाइट फ्रॉम द डिस्टेंट गैलेक्सीज दैट आर एट और नियर द पीक ऑफ द स्टार फॉर्मेशन। ठीक है, जो जैसे एक मान लीजिए स्टार फॉर्म हो रहा है और यहाँ पर गैलेक्सी है, ठीक है, बहुत बड़ी गैलेक्सी है। अब गैलेक्सी होगी तो ऑब्वियसली उसकी जो लाइट होगी उसको क्या कर सकती है, डिस्टॉर्ट करके हमको दिखा देगी उसको मैग्नीफाइड फॉर्म के अंदर। सो इन दिस वे दिस ऑब्जेक्ट्स एक्ट एज ए नेचुरल कॉस्मिक टेलीस्कोप्स एंड आर कॉल्ड द ग्रेविटेशनल लेंसेज, इनको ग्रेविटेशनल लेंसेज हम कहते हैं। ठीक है, एज ए रिजल्ट द गैलेक्सीज अपियर मच मच ब्राइटर दे एक्चुअली आर बिकॉज दे हैव बीन हाईली मैग्नीफाइड अप टू 50 times तक ये मैग्नीफाइड हो गई, राइट। चलिए नेक्स्ट इज जीएम क्रॉप। देखो जीएम क्रॉप का मतलब होता है जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप। ठीक है, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप का मतलब क्या है कि भाई देखो क्रॉप के अंदर क्या होता है, क्रॉप के अंदर कुछ प्रॉब्लम होती है, जैसे क्रॉप है, ठीक है, मान लीजिए दिस इज अ क्रॉप। अब इसमें क्या होगा, बहुत सारे पेस्ट लग सकते हैं, अब पेस्ट लग जाएगी तो पूरी क्रॉप खराब हो जाएगी। ठीक है, अच्छा दूसरा ऐसा हो सकता है कि एक क्रॉप है उसके साथ साथ बहुत सारी और क्रॉप्स उग गई, ठीक है, जो कि अनवांटेड क्रॉप्स हैं जिनको वीड्स बोलते हैं, तो वीड्स को हटाना पड़ेगा। ठीक है, क्योंकि ये क्या करेगा, ये इसका सारा पानी, ये सारा इसका फर्टिलाइजर, ये सब कुछ यूज कर लेगा वीड और इसको कुछ नहीं मिलेगा इस प्लांट को, तो मेन क्रॉप फ्लरिश नहीं हो पाएगी। ठीक है, एक तो ये हमने देख लिया पेस्ट के कारण, एक वीड के कारण। ठीक है, एक ऐसा होता है कि एक क्लाइमेट के कारण, कि क्लाइमेट जो है, जैसे मान लीजिए ये कोई क्रॉप है और ड्रॉट की कंडीशन आ गई तो उससे ये उग नहीं पा रही है। ठीक है, क्रॉप उग नहीं पा रही बिकॉज ये क्रॉप नीड वाटर बट वाटर इज नॉट अवेलेबल इन द सॉइल। तो अब इसके लिए क्या होता है, पेस्ट के लिए अपन पेस्टिसाइड्स यूज कर सकते हैं। ठीक है, हम पेस्टिसाइड्स का छिड़काव करते हैं, पेस्ट के अंदर पेस्टिसाइड्स यूज करते हैं। वीड के लिए वीडिसाइड्स यूज कर सकते हैं। ठीक है, और इसके लिए अपन को क्या करना पड़ेगा, इसके लिए भी अपन कुछ टेक्निक्स लगाते हैं, राइट। अब देखिए, अब यहाँ पर क्या होगा, मान लो ऐसा प्लांट मैं अगर प्रोड्यूस कर दूँ जिसके पेस्ट, जिसको अगर मान लो पेस्ट खाए तो पेस्ट मर जाए ऑटोमेटिकली, मेरे को पेस्टिसाइड यूज करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी फिर। समझ में आ रहा है? जिसमें मैं क्या करूँ, वीड्स हो, वीड्स के अंदर जैसे वीडिसाइड, अब देखो वीड्स के अंदर क्या होता है, वीड्स को हटाना होगा आपको, तो वीड्स के ऊपर तुम वीडिसाइड्स डालोगे जिससे कि वीड्स खत्म हो जाए, वीड्स मर जाए, छोटे छोटे प्लांट्स जो हैं वो मर जाए। ठीक है, तो अब ये देखो, अब इस वीड्स को हटाने के लिए इसके साथ साथ इस प्लांट को भी नुकसान पहुंच सकता है, तो इस प्लांट को नुकसान ना पहुंचे, इस प्लांट की तरफ चारों तरफ एक सुरक्षा कवच लग जाए और ये सारे वीड्स हट जाए, वीडिसाइड जब आप स्प्रे करेंगे। ठीक है, तो इसके लिए मेरे को क्या करना होगा, इसके लिए मेरे को इसके जीन्स को चेंज करना पड़ेगा, जीन्स को मॉडिफाई करना पड़ेगा। ये प्लांट पेस्ट इसको खाते ही मर जाए, इसके लिए मेरे को इसके जीन्स के अंदर जहर डालना पड़ेगा। ठीक है, इस तरह का जहर, जो जहर किसके लिए होगा, पेस्ट के लिए जहर होगा। ठीक है, मुझे ये जीन्स चेंज करने पड़ेंगे इससे, जिससे कि अगर इसको वाटर ना मिले तो भी ये ग्रो कर जाए। समझ में आ रहा है? दैट इज नोन एज जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप। आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन, है ना। तो अब देखो, हैज ए जीन आर्टिफिशियली इंसर्टेड, मैं आर्टिफिशियली इंसर्ट कर रहा हूं उसके अंदर जीन, जिससे कि जो पेस्ट होगा, पेस्ट अपने आप मर जाएगा, मेरे को पेस्टिसाइड छिड़कने का भी जरूरत नहीं होगा, पेस्टिसाइड स्प्रे करने का भी जरूरत नहीं होगा। हर्बिसाइड टोलरेंस, हर्बिसाइड टोलरेंस का मतलब क्या है, मैं अगर मान लो कोई प्लांट है, प्लांट के चारों तरफ हर्ब्स ग्रो रखें, अगर मैं हर्बिसाइड स्प्रे करता हूं तो प्लांट को भी इफेक्ट पड़ेगा नहीं, प्लांट के ऊपर कुछ ऐसा कवच बन जाएगा, कवच टाइप बन जाएगा, जिससे कि प्लांट को इफेक्ट नहीं पड़ेगा और सारे इनको इफेक्ट पड़ जाएगा। तो हर्बिसाइड टोलरेंस, ठीक है, प्लांट बिकम टोलरेंट टुवर्ड्स द हर्बिसाइड्स एंड ड्रॉट रेजिस्टेंस, इसके लिए क्या होगा, कुछ स्पेसिफिक जीन्स मुझे इसके अंदर इंट्रोड्यूस करने पड़ेंगे, दैट आर्टिफिशियल इंट्रोडक्शन ऑफ जीन्स इज नोन एज जीएम क्रॉप्स। ठीक है, तो करंटली एक ही जीएम क्रॉप, देखो जीएम क्रॉप के अंदर क्या प्रॉब्लम होता है ये समझो, जीएम क्रॉप होगा अगर, अब आपने क्या करा है, नेचर के अगेंस्ट में जा रहे हो, नेचर के अगेंस्ट में, नेचर ने इसके एक पर्टिकुलर जीन बनाया इस क्रॉप के, उसके अगेंस्ट में जाकर आप कुछ ऐसा जीन बना रहे हो जिससे कि पेस्ट खाए और मर जाए। ठीक है, पेस्टिसाइड का ये काम करे, ठीक है, इस तरह से। बट अगर मान लो इसको ह्यूमन बींग खाए और ह्यूमन बींग के भी कुछ एडवर्स इफेक्ट हो गए, तो फिर तो ये तो बहुत खतरनाक हो जाएगा,
या फिर तुमने कोई ऐसा जीन बनाया, ठीक है, जो कि क्या हुआ, जो कि ड्रॉट रेजिस्टेंस है, पर ड्रॉट रेजिस्टेंस तो है बट आसपास की जो क्रॉप्स थी सबको खराब कर दिया, या फिर इसने क्या करा, सॉइल को खराब कर दिया, ऐसा भी हो सकता है। तो इनकी टेस्टिंग होती है बच्चों, इनकी टेस्टिंग होती है। तो टेस्टिंग में अभी तक जो है ना, दैट टेस्टिंग के अंदर सिर्फ बीटी कॉटन को ही हमने क्या करा है, पास करा है। बीटी कॉटन ही एक जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है, ठीक है। तो करंटली ओनली जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप परमिटेड फॉर द कल्टीवेशन इन इंडिया इज द बीटी कॉटन। ये बीटी कॉटन है। अब बीटी कॉटन के अंदर क्या डालते हैं हम, ये इंपॉर्टेंट है अपने पास, ठीक है। तो देखो क्रायोजीन्स डालते हैं इसके अंदर, ये जीन्स हैं क्राई वन ए सी एंड क्राई टू ए बी, ठीक है, क्राई वन ए सी और क्राई टू ए सी, ठीक, टू ए बी, राइट। जीन्स आइसोलेटेड फ्रॉम द सॉइल, कहाँ से आता है, बैक्टीरिया से आता है ये जीन्स। तो बैक्टीरिया की जीन्स लेते हैं हम पकड़कर, और बैक्टीरिया की जीन्स किसके अंदर, कॉटन, बीटी कॉटन के अंदर, कॉटन के अंदर डाल देते हैं, दैट इज नोन एज बीटी कॉटन, ठीक है। बैसिलस थुरिंजिनेसिस जो है इसको बीटी बोलते हैं, राइट, इसको बोलते हैं क्रायो जीन्स, क्रायो वन ए सी और क्रायो टू ए सी। कहाँ से लिया है, बैक्टीरिया से लिया है ये सारे जीन्स, और इसके अंदर। अब इससे क्या होता है, इससे पेस्ट के अगेंस्ट रेजिस्टेंस क्रिएट हो जाता है, पेस्ट के अगेंस्ट रेजिस्टेंस क्रिएट हो जाता है। देखो टॉक्सिक टू द बुलवॉर्म इंसेक्ट पेस्ट, अगर बुलवॉर्म जो होगा ये कॉटन के क्रॉप के ऊपर रहेगा तो ये खाएगा इसको और मर जाएगा, डाई हो जाएगा ये, ठीक है। ये है बुलवॉर्म पेस्ट। तो इट एक्ट एज ए व्हाट, इट एक्ट एज ए पेस्टिसाइड, है ना, अपने आप ही पेस्टिसाइड। अब इसके ऊपर हमको पेस्टिसाइड नहीं डालना पड़ेगा, इट विल एक्ट एज ए पेस्टिसाइड, ठीक है। इज दिस क्लियर टू एवरीवन, प्लीज लेट मी नो दैट दिस इज क्लियर। तो देखो अब एक तो ये बीटी कॉटन तो क्या है, बीटी कॉटन इज अलाउड, बीटी कॉटन अलाउड है, कि बीटी कॉटन इज अलाउड, जो कि बुलवॉर्म इंसेक्ट पेस्ट के अगेंस्ट में एक तरह से पेस्टिसाइड की तरह बिहेव करता है, ठीक है, बीटी कॉटन। अब देखो एच टी बी टी कॉटन क्या होता है, ये समझो, एच टी बी टी कॉटन के अंदर क्या होता है, ये दोनों तो रहेंगे, बी टी कॉटन वाले तो रहेंगे क्रायोजीन्स, क्राई वन ए सी और क्राई टू ए बी, बट एक और जीन हो जाएगा सी पी फोर ई पी एस पी एस, ठीक है, ये जीन एक और हमने इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो पहले बी टी कॉटन के अंदर सिर्फ दो जीन थे, इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर तीन जीन हो जाएंगे, ठीक है। एच टी बी टी कॉटन के अंदर थ्री जीन्स विल बी देयर। Is this clear to everyone? तो टूमेफेसियंस जो है ये जो होगा एग्रोबैक्टेरियम, टूमेफेसियंस जो होगा ये सॉइल बैक्टेरियम्स के अंदर से क्या होगा, इस सॉइल बैक्टेरियम्स के अंदर से अपन ने सी पी फोर ई पी एस पी एस ये जीन लिया है, और इसको मिलाकर अपन बोलेंगे दिस इज नोन एज वॉट, एस टी बी टी कॉटन, ठीक है। तो एस टी बी टी कॉटन क्या होता है, कि एस टी बी टी कॉटन के अंदर ये होता है, जैसे कॉटन का प्लांट है ये, ठीक है, ये इसके अंदर, इसके ऊपर मान लीजिए यहां पे बहुत छोटे छोटे वीड्स आ गए, ठीक है, अब वीड्स आ गए या फिर हर्ब्स आ गए हैं, ठीक है, थीके? तो अब इनको किल करने के लिए हमको स्प्रे करना पड़ेगा, हम स्प्रे करेंगे। अब स्प्रे इतना स्प्रे कितना भी अच्छे से कर लो, कुछ स्प्रे इसके ऊपर भी चला जाएगा तो ये भी खराब हो जाएगा प्लांट। तो इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर जो एच टी बी टी कॉटन है वो क्या करेगा, एच टी बी टी कॉटन इसके अंदर एक तरह से वीडी साइड के अगेंस्ट में टॉलरेंस क्रिएट करेगा, ठीक है। तो ये समझिए, एच टी बी टी कॉटन कैन टॉलरेट ग्लाइफोसेट, ग्लाइफोसेट एक हर्बिसाइड और वीडी साइड है, वेराइटी हुज एक्शन किल ओनली द वीड्स नॉट द क्रॉप, क्रॉप को किल नहीं करेगा, सिर्फ वीड को ही क्रॉप करेगा, तो वीडी साइड के अगेंस्ट में टॉलरेंस है ये, राइट। सो दिस इज एस टी बी टी कॉटन, आई होप दिस इज क्लियर। तो बी टी कॉटन के अंदर दो जीन यूज हो रहे हैं, ठीक है, इसके अंदर तीन जीन यूज हो रहे हैं, ठीक है। और जेनेटिक बी टी कॉटन किसके लिए है, किसके लिए, किसकी तरह एक्ट करता है बी टी कॉटन, एक पेस्टिसाइड के लिए, पेस्टिसाइड की तरह एक्ट करता है, और एस टी बी टी कॉटन एक पेस्टिसाइड की तरह तो एक्ट करेगा ही, प्लस वेडिसाइड टोलरेंट या हर्बिसाइड टोलरेंट की तरह भी यूज करेगा। व्हाट इज हर्बिसाइड टोलरेंस मैंने आपको बता दिया, एंड व्हाट इज दिस वन पेस्टिसाइड्स ये आपको मैंने बता दिया है, ठीक है। प्लीज लेट मी नो दैट दिस इज क्लियर, ऐसे कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग से आपको क्लियर करना होगा, ठीक है, तभी आकर एग्जाम में जो क्वेश्चन होंगे वो अटेम्प्ट हो पाएंगे, राइट, सिर्फ रटने से काम नहीं चलेगा साइंस टेक के अंदर। तो प्लीज लेट मी नो, एंड अंजलि इज सेइंग दैट बफरिंग इज गोइंग ऑन, प्लीज लेट मी नो दैट बफरिंग इज गोइंग ऑन और नॉट, नो बफरिंग, ओके फाइन।
तो आई होप दिस इज क्लियर. नेक्स्ट इज गगनयान. देखो गगनयान क्या है, गगनयान का मतलब क्या है कि एक स्पेस मिशन है जिसके अंदर हम क्या कर रहे हैं, हम अपने एस्ट्रोनॉट्स को लेकर जा रहे हैं. ठीक है, अभी तक क्या है, देखो हम क्या करते हैं, सैटेलाइट भेजते हैं, PSLV GSLV सैटेलाइट्स भेजते हैं. अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक मैंड मिशन है जिसके अंदर इंडियन एस्ट्रोनॉट्स जो होंगे वो स्पेस के अंदर जाएंगे. ठीक है, इंडियन एस्ट्रोनॉट्स क्या रहेंगे, स्पेस के अंदर जाएंगे. ये 2018 के अंदर अनाउंस किया गया था. ठीक है, इसके अंदर देखो तीन लोग जाएंगे, तीन जने जाएंगे हमारे, थ्री एस्ट्रोनॉट्स. ठीक है, और 7 डेज के अंदर रहकर आएंगे स्पेस के अंदर. तो ये मैंड मिशन है, राइट, दिस इज मैंड मिशन और दैट इज इंडिजीनियसली डेवलप्ड बाय अस. हम गगनयान को इंडिजीनियसली डेवलप कर रहे हैं. पहले देखो, अब अभी तक हमने अभी ऐसा करा नहीं कि हमारे इंडिजीनियस मिशन कोई ऐसा नहीं करा जिसके अंदर हमने स्पेस के अंदर किसको पहुंचा दिया हो, आदमी को पहुंचा दिया हो. अभी तक हमने ऐसा करा नहीं है. ठीक है, कि हमारा जो इंडिजीनियस मिशन हो ऐसा हमने करा नहीं है, राइट. तो इसके अंदर गगनयान इज द इंडिजीनियस मिशन. ठीक है, गगनयान मतलब गगन के अंदर जाना है, गगन के तले. ठीक है, गगन के पार जाना है. ठीक है, और किसको जाना है, आदमियों को जाना है. ठीक है, तीन आदमी जाएंगे 7 दिन के लिए, एज सिंपल एज दैट. अब ये सुनने में बहुत सिंपल लग रहा है, बट ऐसी टेक्निक अभी तक हमने यूज ही नहीं करी है कभी. ठीक है, तो देखो अभी तक हमने क्या, चार ही जनों ने यूज करी, तीन ही जनों ने यूज करी, USSR, ठीक है, सोवियत यूनियन, ठीक है, जो पहले सोवियत यूनियन था उस टाइम का. ठीक है, US, चाइना और इंडिया फोर्थ बन जाएगा अगर इसको कर लिया तो, राइट. और टोटल प्रोग्राम जो होगा इसका 2022 के अंदर ये खत्म हो जाएगा. तो इसके अंदर क्या करेंगे हम, लो अर्थ ऑर्बिट के अंदर हम क्या करेंगे, इसको डालेंगे. लो अर्थ ऑर्बिट मतलब 300 से 400 किलोमीटर के अंदर. ठीक है, अर्थ के ऑर्बिट से, अर्थ के इक्वेटर से 300-400 किलोमीटर दूर जो ऑर्बिट कर रहा है. ठीक है, दैट इज नोन एज लोअर अर्थ ऑर्बिट. और इसके अंदर हम क्या करेंगे, लोअर अर्थ ऑर्बिट के अंदर हमारे लोगों को घुमा के लेकर आएंगे. ठीक है, समझ में आ गया. तो जैसे ये टेक ऑफ करेगा उसके 16 मिनट्स में हम स्पेस में पहुंच जाएंगे. ठीक है, हमारे तीन लोग, और 7 दिन तक वहां पर स्पेस के अंदर रुकेंगे, 5-7 डेज के लिए स्पेस के अंदर रुकेंगे. द रिटर्न जर्नी इज एक्सपेक्टेड टू टेक 36 मिनट. जाते वक्त 16 मिनट्स होगा और रिटर्न जर्नी 36 मिनट्स के अंदर होगा, राइट. दिस इज नोन एज गगनयान मिशन, राइट. अब इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है, अभी तक हम डेवलप क्यों नहीं कर पाए थे, क्योंकि हमारे पास GSLV MK3 ये हमारे पास नहीं था. ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. ठीक है, व्हाई इट इज इंपॉर्टेंट, आई विल लेट यू नो. देखो पहले क्या था, रशिया से हम उधार में लेते थे इसको. ठीक है, अब रशिया से उधार में लेते थे लॉन्च व्हीकल जो है उसको, जियो स्टेशनरी लॉन्च व्हीकल MK3. ठीक है, इसको हम रशिया से उधार में लेते थे USSR से एट दैट टाइम. ठीक है, तो USSR ने एक बार देने से मना कर दिया था हमको, तो हमने फिर अपना खुद का इंडिजीनियसली डेवलप कराया. अभी 2013-14 के अंदर ये डेवलप हुआ है और दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. अब हम अपना पेलोड बढ़ा सकते हैं. ठीक है, इज दिस क्लियर. अब चलिए, ठीक है, GSLV क्या है, 3 स्टेज. अब ये क्यों कर सकता है, ये हैवी लिफ्ट कैसे कर सकता है, इतने हैवी पेलोड को कैसे लेकर जा सकता है, ये हम आपको बताते हैं. देखो 3 स्टेज है ये. 3 स्टेज क्या होता है ये समझो, स्टेजेस क्या होते हैं. 3 स्टेज अपन ऐसे बोलते हैं ना कि 3 स्टेज लॉन्च व्हीकल है. तो क्या होता है स्टेज, देखो आप जानते हैं कि कोई भी अगर लॉन्च व्हीकल है, लॉन्च व्हीकल मतलब जो कि अपने सैटेलाइट्स को लेकर जाएगा, ठीक है, पेलोड को लेकर जाएगा, दैट इज लॉन्च व्हीकल. ठीक है, ये जो व्हीकल है, जैसे आपकी गाड़ी है, एक्टिवा है, ठीक है, गाड़ी है कोई भी, कोई भी व्हीकल है. ठीक है, व्हीकल है, व्हीकल आपको लेकर जाता है. इसी तरह से लॉन्च व्हीकल उसको इस तरह से क्या होता है कि सैटेलाइट्स को भी लेकर जाने के लिए क्या होता है, कुछ लॉन्च व्हीकल्स होते हैं. ठीक है, तो जैसे GSLV है, ठीक है, ये लॉन्च व्हीकल है. ठीक है, अब ये लॉन्च व्हीकल क्या करेगा, अब इसको अच्छे से समझना, इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर फ्यूल होगा. जैसे आप देखेंगे पेट्रोल, इस तरह से फ्यूल यूज़ करते हैं अपन लॉन्च व्हीकल, अपना जो व्हीकल होता है वो भी, इसी तरह से ये लॉन्च व्हीकल भी फ्यूल यूज़ करेंगे. अब पहले देखो, सबसे सॉलिड, लिक्विड और क्रायोजेनिक, ये 3 स्टेज हो गई, सॉलिड, लिक्विड, क्रायोजेनिक. अगर मान लो 2 स्टेज होता तो सॉलिड और लिक्विड ही होता. ठीक है, 2 स्टेज, राइट. अभी 3 स्टेज है, क्रायोजेनिक भी है इसके अंदर. तो देखो क्रायोजेनिक क्या होता है, क्रायोजेनिक फ्यूल क्या होता है, जिसके अंदर, अब इसके अंदर ये समझो पहले को, तो 3 चीजें हैं, सॉलिड, लिक्विड एंड क्रायोजेनिक. तो 3 स्टेज है, ये हमारे पास नहीं था. हमारे पास सॉलिड लिक्विड वाला तो था भाई, हमारे पास क्रायोजेनिक नहीं था, इसलिए हम GSLV MK3 नहीं क्रिएट कर पा रहे थे. ठीक है, इज दिस क्लियर टू एवरीवन. देखिए क्रायोजेनिक का मतलब क्या होता है, देखो लो टेम्परेचर पे अपन को लेकर जाना है, लो टेम्परेचर पे लेकर जाना है. इट इज रेफर्स टू टेक्नोलॉजी ऑफ सब जीरो टेम्परेचर. अगर देखिए मान लीजिए कि मैं आपको ये बोलता हूँ कि सॉलिड और लिक्विड वाला है, ठीक है, एक सॉलिड फ्यूल है और एक लिक्विड फ्यूल है, तो मोर एफिशिएंट कौन होगा, लिक्विड फ्यूल होगा. अब लॉन्च व्हीकल के अंदर ही भरकर लेकर जा रहा हूँ,
फ्यूल भी बढ़ा हुआ है प्लस पेलोड भी है, ठीक है। मान लो 100 kg का पेलोड है, ऐसे मानकर चलते हैं अपन, और फ्यूल 50 kg का है, और ये मान लो 40 kg का है। तो सॉलिड फ्यूल जो होता है, अब अगर क्रायोजेनिक फ्यूल फ्यूल जो होगा ना, वो बहुत ही कम वेट का होता है, क्योंकि उसके अंदर क्या करते हैं अपन, सब जीरो टेम्परेचर पे उसको क्या करते हैं, उसको सब जीरो टेम्परेचर पे लेकर जाते हैं। ऑक्सीजन और हाइड्रोजन फ्यूल क्या होंगे, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, वही क्या करेंगे, फ्लक्स प्रोवाइड करेंगे। बच्चों समझ में आ रहा है ना ये, दिस इज क्लियर और नॉट, प्लीज लेट मी नो। जहां तक समझ में आ रहा है, क्रायोजेनिक के अंदर क्या करते हैं हम, टेम्परेचर को सब जीरो टेम्परेचर पे लेके जाते हैं। जैसे ऑक्सीजन जो है ना, वो कैन बी कैप्ट इन द लिक्विड स्टेट बिलो द -183 डिग्री सेल्सियस, -183 डिग्री सेल्सियस पे वो लिक्विड स्टेट के अंदर रह सकती है, ठीक है। और हाइड्रोजन रिक्वायर्स टेम्परेचर बिलो द -253 डिग्री सेल्सियस टू बी इन द लिक्विड फॉर्म। और जैसे ही इसको फ्यूल करना होगा, तो ये क्या होगा, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलकर क्या बनेगा, फ्यूल प्रोवाइड करेगा, और एक तरह से थ्रस्ट प्रोवाइड करेगा, जिससे कि लॉन्च व्हीकल ऊपर की तरफ जाएगा। दिस इज नोन एज क्रायोजेनिक। तो हम इतने सब टेम्परेचर पे ले जा नहीं पाते थे पहले, -183 डिग्री सेल्सियस पे हमारे पास, वी डू नॉट हैव द टेक्नोलॉजी टू कैप द फ्यूल बिलो द -183 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। इज दिस क्लियर? तो बिलो अपन क्या कर सकते, तो दिस इज नोन एज क्रायोजेनिक। क्रायोजेनिक के अंदर हम क्या कर रहे हैं, इसी सॉलिड और लिक्विड जो फ्यूल है उसको हम इतना कम टेम्परेचर पे रख रहे हैं, जिससे कि अब हम, अब क्या होगा क्रायोजेनिक के अंदर, यहाँ पे जहाँ अपन 50 किलो यूज कर रहे हैं फ्यूल को, यहाँ पे 40 kg यूज कर रहे हैं, तो क्रायोजेनिक बहुत कम फ्यूल यूज हो सकता है, जैसे 10 kg, इतना ही फ्यूल अपन 10 kg के अंदर डाल सकते हैं। तो बाकी का जो बचेगा वो अपन क्या करेंगे, पेलोड बढ़ा देंगे। अब पेलोड बढ़ा देंगे तो उसको वो ऊपर लेकर ज्यादा जा पाएगा, ठीक है। समझ में आया? देखो वापस समझा देते हैं, क्रायोजेनिक का मतलब क्या है कि आप लो टेम्परेचर पे लेकर चल जाओ फ्यूल को, और फ्यूल को जैसे लो टेम्परेचर पे लेकर जाओगे तो फ्यूल कंडेंस हो जाएगा, ठीक है, और फ्यूल का वेट कम हो जाएगा, ठीक है। तो अब लो टेम्परेचर पे फ्यूल को लेकर जाओगे तो ऑक्सीजन को तो -183 डिग्री सेल्सियस पे, और हाइड्रोजन को -253 डिग्री सेल्सियस तक लेकर जा सकते हो। तो इससे अपना क्या होगा, वेट कम होगा, तो पेलोड अपन ज्यादा बढ़ा सकते हैं, दैट इज नोन एज क्रायोजेनिक इंजन, ठीक है। तो क्रायोजेनिक्स जो होते हैं, ये बहुत ही कम टेम्परेचर पर अपन क्या करते हैं, अपन इसको लेकर जाते हैं, राइट। तो GSLV MK3 आपको समझ में आ गया होगा। यूज ऑफ द लिक्विड फ्यूल इंस्टेड ऑफ सॉलिड फैट्स हेल्प द इंजन प्रोड्यूस ग्रेटर थ्रस्ट, ठीक है। एक तो सॉलिड है, अब सॉलिड क्या होगा, सॉलिड को जलाओ, एक तुम सॉलिड को जलाओ, जैसे मान लो तुम मान लो कागज को जला दो एक, ठीक है, या फिर कोई भी इनफ्लेमेबल एलिमेंट है, फ्लेमेबल एलिमेंट है, ठीक है, उसको जला रहे हो तुम जो सॉलिड के अंदर है, तो बहुत ही कम जलेगा, और मतलब बहुत टाइम लगाएगा जलने के अंदर, ठीक है। वहीं तुम पेट्रोल को जलाओगे एकदम से आग लग जाएगी, ठीक है। तो इसी तरह से क्या होता है, लिक्विड फ्यूल जो होता है ना, दैट इज मोर दैट विल प्रोवाइड मोर थ्रस्ट, ठीक है, वो एकदम से बहुत ज्यादा थ्रस्ट प्रोवाइड करेगा एज कम्पेयर टू सॉलिड, ठीक है। तो क्रायोजेन का मतलब फ्यूल को आप -डिग्री सेल्सियस पे लेकर जाओ, तब ये इसके अंदर होगा, राइट, ओके। तो इंजन्स कैपेबिलिटी इज दस फॉर प्लेसिंग, इससे क्या होगा, अब आपके पास क्या होगा, आपके पास कम फ्यूल लेकर जा रहे हो आप ऊपर, तो फ्यूल की जगह आप पेलोड बढ़ा सकते हो फिर, ठीक है। यहाँ पर जो मटेरियल है, सैटेलाइट्स हैं, इनके पेलोड ज्यादा बढ़ा सकते हो। तो दिस इज नोन एज GSLV। तो हमने इसको पढ़ा क्यों है, बिकॉज गगनयान के अंदर आपको ये याद रखना है, गगनयान जो है मैंड मिशन है, ठीक है, इंडियन एस्ट्रोनॉट्स को लेकर जा रहे हैं, कहाँ पर, गगन में लेकर जा रहे हैं, कितने को, 3 को लेकर जा रहे हैं, 6 से 5 6 दिन तक उनको घुमाएंगे, मतलब एक्सप्लोरेशन करेंगे वो, राइट। तो हम 4th नंबर के होंगे अगर हम ऐसा करने वाला इंडिजीनियसली, USSR, USA, चाइना के बाद फिर इंडिया होगा, ठीक है। और ये प्रोग्राम जो होगा 2022 के अंदर कंप्लीट हो जाएगा, कंप्लीट होने का है। और लो अर्थ ऑर्बिट, ये बिल्कुल याद रखिएगा, लो अर्थ ऑर्बिट, अब इतना भी नहीं है कि हम बहुत ऊंचा लेकर चल जाएंगे, 36,000 किलोमीटर जियो स्टेशनरी ऑर्बिट के अंदर लेकर चल जाए, ऐसा नहीं है, हमको लो अर्थ ऑर्बिट के अंदर इसको रखना होगा, ठीक है, इज इज क्लियर। और GSLV क्या है, 3 स्टेज का है, जिसके अंदर सॉलिड, लिक्विड और ये जो सॉलिड और लिक्विड फ्यूल होता है उसको -डिग्री सेल्सियस के ऊपर रखते हैं क्रायोजेनिक, ठीक है। तो सॉलिड, लिक्विड एंड क्रायोजेनिक, ये 3 तरह के फ्यूल्स को ही रखेंगे, राइट, ठीक है। फ्यूल्स इन 3 स्टेजेस के अंदर होगा, ठीक है। ये सॉलिड फ्यूल सेम ही है भाई, फ्यूल हाइड्रोजन ऑक्सीजन ये सेम ही है, बट ये क्या है, अब सॉलिड से लिक्विड के अंदर चेंज होगा, ये लिक्विड से होगा, फिर ये क्रायोजेनिक का जो होगा ये बहुत कम लेके आना पड़ेगा। लिक्विड के अंदर आपको 100 लीटर मान लो डाल के लेकर जाना पड़ रहा है, ये 100 kg लेके डालना पड़ रहा है, इसके अंदर इतना ही फ्यूल, ये सिर्फ और सिर्फ क्योंकि ये बिल्कुल इसको कंडेंस कर देगा, तो ये 10 लीटर के अंदर भी लेकर जा सकता है, ठीक है, क्रायोजेनिक। अगर इसको, इसी लिक्विड को अगर आप और
माइनस डिग्री सेल्सियस पे कर दो। तो पहले पहले हमारे पास ये टेक्नोलॉजी नहीं थी बच्चों, ठीक है, अब ये टेक्नोलॉजी है। तो देखो थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग रहा होगा इसके अंदर, बट दिस इज़ द बेस्ट वे, पूरा आपको समझ में आना चाहिए। अब देखो गगनयान तो 2 सेकंड में पढ़ा देता मैं आपको, फिर क्रायोजेनिक इंजन समझ में नहीं आता, उस पर से क्वेश्चन आ जाता। तो साइंस टेक के अंदर क्या है, दिमाग लगाना पड़ेगा अपन को, ठीक है। कुछ ऐसी चीज़ें देख रहे हैं जो हमको रियल लाइफ नहीं दिखती, जैसे हमने ग्रेविटेशनल लेंसिंग पढ़ा तो हमको नहीं दिखता रियल लाइफ के अंदर, बट रियल लाइफ से लिंक कर हो जाता है वो। जैसे हमने लेंस पढ़ा पहले, उससे पहले कॉन्वेक्स लेंस पढ़ा, ठीक है, फिर हमको पता चला कि हाँ ठीक है इस तरह से वो भी लेंस हो जाता है। फिर हमने ग्रेविटेशन फोर्स के बारे में कंसेप्ट पढ़ लिया, और जो ग्रेविटेशन वेव्स है उसका भी कंसेप्ट वहीं से लिंक है। तो बहुत इंटरेस्टिंग है साइंस टेक, ठीक है, अगर तुम समझो फिजिक्स को समझ पाते हो, ठीक है। इसको तो मैं जितना इजी वे में होगा उतना इजी वे में समझाने की इसको कोशिश करूंगा, ठीक है। अब देखिए चंद्रयान सेकेंड, अभी चंद्रयान सेकेंड का आपने बहुत सुना होगा, ठीक है, कि जो हमारा रोवर था, ठीक है, रोवर हमने देखा था कि वो लैंडर जो है विक्रम वो मिल नहीं रहा था, ठीक है, विक्रम वाज मिसिंग एट दैट टाइम, ठीक है। तो हमने ये देखा था, बहुत इसका मीडिया के अंदर भी बहुत ज़्यादा चला था, राइट, और पेपर्स में न्यूज़पेपर्स में बहुत आया था, वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, ठीक है। क्यों इंपॉर्टेंट था आई विल लेट यू नो। चंद्रयान का मतलब क्या है, चंद्रयान टू का मतलब क्या है, चंद्रयान टू का मतलब हमको मून पर जाना है, ठीक है। पहले भी गए थे, इसका मतलब एक बार पहले भी जा चुके हैं और वो सक्सेसफुल हो चुका है, पर अब हम दूसरी बार जा रहे हैं। अब दूसरी बार जा रहे हैं तो उसमें क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत हो गई, क्यों नहीं कर पाए, व्हाट इज सॉफ्ट लैंडिंग, ये सब हम आपको डिटेल के अंदर अच्छे से अंडरस्टैंडिंग करवाएंगे, ठीक है। देखो इसके अंदर बेसिक कंपोनेंट्स थे ना, बहुत इंटरेस्टिंग चीज है ये, ठीक है। तीन चीज थी, ऑर्बिटर, ठीक है, ऑर्बिटर क्या होगा, जो क्या होगा, जो ऑर्बिटर ऑर्बिट में घूमेगा दैट इज नोन एज ऑर्बिटर। लैंडर जो लैंड करेगा, ठीक है, सतह पर, चांद की सतह पर लैंड जो करेगा, ठीक है, और रोवर जो चांद की सतह पर चलेगा दैट इज रोवर, ठीक है। तो देखो व्हील किसके अंदर होनी चाहिए, व्हील होनी चाहिए रोवर के अंदर, 6 व्हील है इसके अंदर, ठीक है, और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पावर्ड व्हीकल है, ठीक है, और विच विल मूव ऑन द लूनर सर्फेस, ये चलेगा। इसके लिए हमारा ये मिशन सबसे इंपॉर्टेंट था कि भाई एक ऐसे इंस्ट्रूमेंट हम डाल देंगे इसके ऊपर जो चांद के ऊपर चलेगा, मूनवॉक करेगा। ये मूनवॉक कौन कर रहा है, रोवर कर रहा है, ठीक है, और विक्रम इस रोवर को वहां तक छोड़ेगा, ठीक है। विक्रम लैंड करेगा और विक्रम के अंदर से रोवर निकल कर आएगा और फिर वो चलेगा, ये समझ में आ रहा है, ठीक है। तो ये जो चलने वाला है ना वो बुद्धिमान आदमी है, तो प्रज्ञावान, प्रज्ञान, प्रज्ञान इसको बोलेंगे, ठीक है। विक्रम मतलब क्या है, विक्रम साराभाई से है ये तो वैसे तो, पर विक्रम अपन इसको क्योंकि इसमें आपको बोल भी सकते हैं कि लैंडर कौन था, विक्रम था या फिर रोवर विक्रम था, ऐसे पूछ सकते हैं। जो विक्रम होगा जो बहुत ही क्या होगा, बहुत ही बहादुर होगा, वो लैंड करेगा चांद के ऊपर और उसके अंदर एक है प्रज्ञान, उसके अंदर एक प्रज्ञान है, वो प्रज्ञान निकल कर आएगा दैट इज रोवर, ठीक है। अभी मैं इसको दिखाऊंगा, अभी समझ में आएगा। और ऑर्बिटर क्या हुआ, ऑर्बिट में घूमेगा, चांद की चारों तरफ घूमेगा, दैट इज ऑर्बिटर, राइट, इज दिस क्लियर टू एवरीवन। अब ये समझो, ये देखो ये होगा लैंडर, ये जो लैंड करेगा, लैंड कौन कर रहा है, बहुत पावरफुल आदमी विक्रम, ठीक है, देखने से भी लग रहा है, ठीक है। दिस इज व्हाट, दिस इज द लैंडर दैट इज विक्रम, ठीक है। ये जो है ये क्या है, इसके व्हील्स हैं, ये चांद पे मून वॉक करेगा, ये ठीक है मून पे वॉक करेगा और मून के ऊपर वॉक करके उसकी सारी इंफॉर्मेशन निकालने की कोशिश करेगा। और इसका काम क्या है, इसका काम इसको चांद तक पहुंचाना है, ठीक है। जैसे कि अब ये है, ये इसका काम हो गया, क्या है, इसने इसको चांद तक पहुंचा दिया, किसको, इसको प्रज्ञान को, ठीक है। तो ये है लैंडर, ठीक है, इसने चांद पर इसको पहुंचा दिया। और ऑर्बिटर कौन है, दिस इज वॉट, दिस इज द ऑर्बिटर, ये लैंडर है, लैंडर ने चांद तक पहुंचा दिया इसको, और दिस इज वॉट, दिस इज द ऑर्बिटर। मैंने शायद गलत बोल दिया आपको एक बार, ये देखो ये लैंडर है, ये चांद पर पहुंचा देगा किसको, इसको, ठीक है, रोवर को। और ये क्या है, ऑर्बिटर है, जो कि ऑर्बिट मारेगा किसकी तरफ, मून की तरफ, चारों तरफ ऑर्बिट मारेगा। तो इसका काम क्या है, इसका काम ये है कि भाई इसको पहुंचाना है आपको, प्रज्ञान को पहुंचाना है। बट ये विक्रम मिसिंग चल गया था, फिर अपना विक्रम वाज मिसिंग, लैंड ही नहीं हो पा रहा था, ठीक है, लैंड ही नहीं हो पाया। और सॉफ्ट लैंडिंग क्या होता है ये भी हम आपको इसके अंदर समझा देंगे। यहां तक क्लियर है सबको, ठीक है, इज दिस क्लियर टू एवरीवन। अब ये समझो, ये लैंडर है, लैंडर के अंदर से ये निकलेंगे वैसा प्रज्ञान, ठीक है, और प्रज्ञान निकलकर क्या करेंगे, यहां पर क्या करेंगे, मून को, मून की सतह को यहां पर करेंगे। अब ठीक है, अब आगे देखते हैं अपन इसको, सॉफ्ट लैंडिंग क्या होता है, देखो इसका जो स्पीड होता है 6000 किलोमीटर पर आवर, ये स्पीड होता है। और इस स्पीड को लैंडिंग कराते वक्त, अगर सॉफ्ट लैंडिंग आप करा रहे हो
तो 3 किलोमीटर पर आवर करना होता है, सोच कर देखो। और ये सारा काम अपन को 15 मिनट के अंदर करना होता है। यहाँ पर दैट्स वाई दिस इज वेरी वेरी डिफिकल्ट मिशन, ये मिशन बहुत डिफिकल्ट था। तो यहाँ तक तो सब सही था, 15 मिनट पहले की कहानी तो सब सही थी। जैसे ही 15 मिनट के अपन स्पीड धीरे करने लगेंगे, ठीक है, तो इतनी कम हो नहीं पाती है स्पीड, है ना। 3 किलोमीटर पर आवर पे लेकर आनी है, सोच के देखो, 6000 किलोमीटर पर आवर से तो हो नहीं पाई इतनी कमी, ठीक है। और फिर यहां पर ये जो लैंडिंग हुआ वो सॉफ्ट लैंडिंग नहीं हो पाया, क्रैश हो गया। अब इसके अंदर ऐसा हो क्यों नहीं पाया ये समझो कि हमारा को क्या करना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए कोई चीज नीचे आ रही है, इधर देखो, इधर एक बार इमेजिन करने को देखो, कोई चीज नीचे आ रही है बहुत स्पीड से, उसकी स्पीड एकदम से, अपन को ये लैंड, ये चांद की लैंड है और ये ऑब्जेक्ट बहुत स्पीड से आ रही है, तो स्पीड से आएगी तो क्रैश कर जाएगी, समझ में आ रहा है। तो उसकी स्पीड जो बहुत स्पीड होगी ना, उसको एकदम से कम करना है अपन को, लास्ट के 15 मिनट के अंदर इसको बहुत कम करके बिल्कुल सॉफ्टली लैंड कराना है। अब इसके अंदर क्या करोगे, बहुत तेज आ रही है, उसको कैसे कम करोगे तुम? या तो उसके पीछे बैलून लगा दो, पर बैलून वर्क नहीं करेंगे, ठीक है, इतना अच्छे से वर्क नहीं करेंगे। तो क्या करते हैं, पीछे वाला थ्रस्ट कि जो उसको पीछे की तरफ खींचे, वो थ्रस्ट इंजन अपन क्या करते हैं, ओपन अप कर देते हैं, जिससे कि जो तेजी से आ रहा है ना वो बिल्कुल स्लो हो जाएगा, ठीक है। अगर मान लो उसको पीछे से कोई खींचने लग जाए, कैसे खींचेंगे, जब पीछे की साइड थ्रस्ट इंजन लग जाएंगे, ठीक है, जो पीछे की साइड इसको खींच रहे हैं, तो ये क्या होगा, ये थोड़ा धीरे हो जाएगा, राइट। और ऐसा ये धीरे हो नहीं पाया, और जो 6000 किलोमीटर पर आवर की स्पीड थी उससे हमको 3 किलोमीटर पर आवर तक करना था, पर ऐसा हो नहीं पाया। और ये बिल्कुल स्ट्राइक करा, ठीक है, किसके ऊपर, मून की सरफेस पे, और लैंडर जो होगा वो बिल्कुल क्या हो जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा, ठीक है। तो ये था आपको, आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन, ठीक है। तो ये चीज अपन ने देखा, ऑर्बिटर, लैंडर और रोवर, ये 3 चीजें थी। इसमें तुमको पूछ सकता है, रोवर प्रज्ञान है क्योंकि रोवर के अंदर दिमाग है, वो जाकर घूमेगा, ठीक है, उधर पता लगा लेगा। लैंडर क्या है, बहुत विक्रमादित्य टाइप का, ठीक है, तो वो नीचे जाके लैंड करेगा, बहादुर आदमी होना चाहिए लैंड करने वाला, ठीक है। और ऑर्बिटर चारों तरफ घूम रहा है, तो अभी हमारा ये ऑर्बिटर तो घूम रहा है, ऐसे हमने बोला था ना, चंद्रयान मिशन जो है पूरा खत्म नहीं हुआ है, तो ऑर्बिट तो घूम रहा है, पर ये जो रोवर हमारे को इन्फॉर्मेशन देता, ठीक है, वो हमको नहीं मिल पा रही है, बिकॉज ये दोनों मिसिंग है, विक्रम इज मिसिंग, ठीक है। तो अब देखिए सॉफ्ट लैंडिंग, अभी मैं आपको समझा देता हूँ, एक बार पढ़ देता हूँ, बिल्कुल समझ में आ जाएगा ये, ठीक है। तो इन टर्म्स ऑफ लैंडिंग टेक्नोलॉजी, लैंडिंग इज द मोस्ट कॉम्प्लिकेटेड पार्ट। क्यों है कॉम्प्लिकेटेड, बिकॉज 6000 किलोमीटर पर आवर से एकदम से तुमको 15 मिनट्स के अंदर 3 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे लेकर आना होता है। 6000 किलोमीटर पर आवर, 6000 किलोमीटर पर आवर से अपन को 3 किलोमीटर पर आवर लेकर आना पड़ता है। तो लास्ट की 15 मिनट्स जो होती है, दैट इज वेरी वेरी क्रूशियल मिनट्स, ठीक है। तो मून डज नॉट हैव द एटमोसफियर, मून के पास एटमोसफियर नहीं होता है टू प्रोवाइड ए ड्रैग, ड्रैग प्रोवाइड करने के लिए, ठीक है। जैसे तो बैलून से होता है ना, बैलून से अपन क्या करते हैं, बैलून से आते हैं तो फिर वो ड्रैग प्रोवाइड हो जाता है अपन को, ठीक है, अर्थ के ऊपर, तो पर मून के ऊपर नहीं होता है, तो पैराशूट लैंडिंग तो कर नहीं सकते। इसलिए हम क्या करते हैं, इंस्टेड थ्रस्टर्स विल बी फायर्ड इन द अपोजिट डायरेक्शन, अपोजिट डायरेक्शन के अंदर थ्रस्टर्स लगाएंगे जिससे कि नीचे कम आएगा, राइट। तो देखो, फर्स्ट स्पेस मिशन टू कंडक्ट सॉफ्ट लैंडिंग, दिस वाज चंद्रयान सेकंड, जो था ना पहला ऐसा स्पेस मिशन था जो कि सॉफ्ट लैंडिंग कर रहा है, कहां पे, मून के साउथ पोलर रीजन में। ये भाई बच्चों, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मून के अंदर भी 2 पोल होंगे, ठीक है, ऑब्वियसली अर्थ ने कोई, अर्थ के ही नहीं होंगे, मून के अंदर भी होंगे, एक नॉर्थ पोल होगा, एक साउथ पोल होगा। तो साउथ पोल का एरिया है ना, यहां पर अभी तक कोई नहीं पहुंचा, आज तक कोई नहीं पहुंचा यहां पर, समझ में आ रहा है, यहां पर कोई सैटेलाइट नहीं पहुंचा आज तक, ठीक है। तो ये मून का जो साउथ पोलर एरिया है, यहां पर हम जा रहे थे। फर्स्ट इंडियन एक्सपीडिशन टू अटेम्प्ट सॉफ्ट लैंडिंग ऑन द लूनर सरफेस, सॉफ्ट लैंडिंग करने के लिए हमारा पहला अटेम्प्ट था ये, नहीं तो हम क्या करते थे, क्रैश लैंडिंग ही कराते थे हमेशा, ठीक है, हमेशा सॉफ्ट लैंडिंग, हार्ड लैंडिंग कराते थे, ठीक है। तो अभी हमारा क्या है, फर्स्ट मिशन है, जो चंद्रयान पहला था, दैट वॉज नॉट ऑफ द सॉफ्ट लैंडिंग, दैट वॉज द, ठीक है, हार्ड लैंडिंग वाला मिशन था, राइट। हार्ड लैंडिंग में क्या होगा कि उसको इतनी मतलब तेजी से डालेंगे, ठीक है, इतना ज्यादा सॉफ्ट लैंडिंग नहीं होगा उसके अंदर, उसको तेजी से डाल सकते हैं आप, ठीक है, इस तरह का व्हीकल आपका बनाया होगा। अब देखो साउथ पोल के अंदर क्या इंपॉर्टेंट है, ये देखो, ये है साउथ पोल, ठीक है, साउथ पोल का रीजन है मैग्नीफाइड करके, मून का रीजन है। अब इसके अंदर बहुत बड़े बड़े गड्ढे हैं, वैसे तो नॉर्थ पोल में भी गड्ढे हैं, क्रेटर्स, इसके अंदर बहुत बड़े बड़े क्रेटर्स हैं, बहुत मतलब बहुत अंदर तक डीप डीप क्रेटर्स आर देयर। अब डीप क्रेटर्स होंगे ना, तो उसके अंदर क्या होता है, जैसे मान लो एक एक बिल्कुल ऐसे शैलो सा है क्रेटर, ठीक है, तो इसके अंदर मान लो पानी है, तो पानी खत्म हो सकता है धीरे, पर एक बहुत ही डीप क्रेटर है, उसके अंदर पानी है, तो हो सकता है पानी कुछ बचा रह जाए,
तो हम उसके वाटर को या फिर उसके अंदर कुछ ऐसे देखो, ये जैसे बहुत बड़ा गड्ढा है तो इसके अंदर कुछ होगा तो वो बचा रह जाएगा, ऐसे मान लो छोटा सा गड्ढा है तो उसके अंदर तो नहीं होगा इतना, ठीक है। तो अब ये हो सकता था यहाँ पर हमको कुछ मिल जाता, इस क्रेटर्स पे हमको कुछ मिल जाता, दैट्स वाई साउथ पोल के अंदर हम कर रहे थे, ठीक है। चलिए, सो देयर इज ए पॉसिबल ऑफ प्रेजेंस ऑफ वाटर इन द परमानेंटली शेडोड। हाँ, और ये क्या है, ये हमेशा परमानेंटली शेडोड रहता है, इसमें हमेशा छाया पड़ी रहती है, तो हो सकता है कि इसके अंदर पानी बच गया हो क्योंकि शेडोड रीजन है, प्लस लंबे लंबे गड्ढे हैं इसके अंदर, बहुत बड़े बड़े डीप गड्ढे हैं इसके अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर हो सकता है पानी मिल जाए हमको, समझ में आ रहा है। और यहाँ पर तो क्या है, लाइट आ रही है तो इवेपोरेट हो जाएगा, वाटर चला जाएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या है, शेडोड, परमानेंटली शेडोड एरिया है साउथ पोल के अंदर। तो बच्चों कहने का मतलब ये है, लूनर साउथ पोल पर एक क्वेश्चन आ सकता है, तो आप ये बोलोगे दिस इज परमानेंटली शेडोड एरिया, ठीक है, परमानेंटली शेडोड एरिया, और इसके अंदर बड़े बड़े क्रेटर्स हैं। इन एडिशन साउथ पोल रीजन इज क्रेटर्स दैट आर कोल्ड ट्रैप्स एंड कंटेन्स अ फॉसिल रिकॉर्ड्स ऑफ द अर्ली सोलर सिस्टम, कि इसके अंदर बहुत सारी चीजें हमको मिल सकती है, रिकॉर्ड प्लस वाटर, ठीक है, फॉसिल रिकॉर्ड प्लस वाटर, ये सब चीजें हमको मिल सकता है, ठीक है। इज दिस क्लियर? तो ये हमको इसके अंदर देखना होता है। तो यहां पर इस वाले एरिया के अंदर हम हार्ड लैंडिंग नहीं करा सकते थे, सॉफ्ट लैंडिंग करा देते हैं। अब देखो सॉफ्ट लैंडिंग करते वक्त अपन को देखो कितना सब कुछ ध्यान रखना पड़ता है, अपन को लगता है ऐसा है कि यार क्यों नहीं हुआ और अपन फ्रस्ट्रेट होते हैं, पर ये बहुत हार्ड है बच्चों। 6,000 किलोमीटर पर आवर से आपको कितना करना है, 3 किलोमीटर पर आवर तक करना है। और आपको ये भी देखना है कि भाई अच्छी जगह पे ही लैंड हो, अगर गड्ढे में खुद ही घुस जाएगा तो फिर क्या होगा, समझ में आ रहा है। तो एक आपको एरिया भी देखना है, किस एरिया के अंदर लैंड करवाना है, तो दैट्स वाई इट बिकम वेरी वेरी डिफिकल्ट, ठीक है। इट इज द ओनली रीजन फॉर विच अवर जो मिशन था चंद्रयान सेकेंड मिशन वो फेल हो गया। चंद्रयान सेकेंड मिशन फेल नहीं हुआ है, आप कंप्लीटली फेल नहीं बोल सकते क्योंकि ऑर्बिटर तो ऑर्बिटर जो है वो तो घूम रहा है ये चारों तरफ, ठीक है, बट हमारा जो प्रज्ञान है और ये विक्रम साहब है, विक्रम साहब नहीं मिल रहे हमें, ठीक है। अब देखो साउथ पोल रीजन के अंदर बहुत सारी चीजें मिलेगी आपको, हाइड्रोजन, अमोनिया, मीथेन, सोडियम, मरकरी, सिल्वर, इससे बना हुआ है साउथ पोल रीजन, ठीक है। तो इसके अंदर बहुत सारा रिसर्च वर्क अपन कर सकते हैं, ठीक है। तो वो जो अपना वो गया था यहाँ पर, ठीक है, प्रज्ञान, ठीक है, प्रज्ञान आराम से रिसर्च वर्क कर सकता था अगर वो सॉफ्ट लैंडिंग कर जाता तो, ठीक है। तो इट्स एलिमेंटल एंड पोजिशनल एडवांटेज मेक इट सुटेबल पिट स्टॉप फॉर द फ्यूचर स्पेस एक्सप्लोरेशन, फ्यूचर स्पेस एक्सप्लोरेशन के लिए ये एक अच्छा अपना क्या होगा, अच्छा एक वो था, बट अपन कर नहीं पाए अनफॉर्चुनेटली, ठीक है, बट लेट्स होप फॉर द बेस्ट, ठीक है। अगर नेक्स्ट जो अपन चंद्रयान थर्ड आ रहा है, ठीक है, वो भी लाइन में है, तो उसमें अपन ये सब कुछ कर पाए, ठीक है। नेक्स्ट इज नाउ, बच्चों समझ में आ रहा है, साइंस टेक देखो इंपॉर्टेंट है, समझ में आ रहा है, प्लीज लेट मी नो दैट एवरीथिंग इज क्लियर, ठीक है। तो फर्स्ट अटेम्प्ट में तो फेल हो गए हम, ठीक है, अब देखते हैं सेकेंड अटेम्प्ट में क्या होता है। तो इसको देखो थोड़ा अपन को ध्यान से समझना है, इंटरेस्टिंग बहुत है ये, बट समझ में आना चाहिए तब जाकर इंटरेस्टिंग लगेगा, नहीं तो आपको लगेगा पता नहीं क्या बोले जा रहा है, ठीक है, समझ ही नहीं आ रहा कुछ। तो समझ में आना चाहिए तब जाके इंटरेस्टिंग लगेगा, इसलिए मैं थोड़ा इसको धीरे पढ़ा रहा हूँ, बट बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, कहीं से भी कैसा भी क्वेश्चन आ सकता है, और इसका क्वेश्चन आ जाएगा ना तो बिलीव मी तुम लोग ही कर पाओगे, ठीक है, जो पढ़ रहे हैं अच्छे से वो ही कर पाएंगे, क्योंकि क्वेश्चन थोड़ा कंसेप्चुअल आता है इसके अंदर, ठीक है। चलो नाविक क्या है, नाविक अपना एक पोजिशनिंग सैटेलाइट है, पोजिशनिंग सिस्टम है अपना, पोजिशनिंग सिस्टम मतलब जो पोजिशन बताता है, सिंपल सी बात, जैसे GPS है, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, ठीक है। तो ये क्या है, पोजीशन बताता है, ठीक है, कि भाई आप कहाँ पर हो, GPS आप कहते हैं ना, GPS लगा लेते हैं कौन, कहीं मान लो आप किसी रेस्टोरेंट में आ रहे हैं तो आपको मिल नहीं रहा, तो GPS लगा तो उसके लोकेशन बता देगा, यही काम नाभिक का है, और कोई काम नहीं है, यही काम नाभिक का है, पर यही काम बहुत इंपॉर्टेंट होता है, आई विल लेट यू नो व्हाई इट इज इंपॉर्टेंट। तो हमारे पास क्या है, 7 ऐसे सैटेलाइट्स हैं, ठीक है, 7 ऐसे सैटेलाइट्स हैं जो पूरे इंडिया को कवर कर लेंगे, ये देखो इंडिया का मैप दिख रहा है आपको, ये पूरे इंडिया को कवर कर लेंगे, 1500 किलोमीटर तक ये कवर कर लेंगे, ठीक है, इस 1500 किलोमीटर जो कि इसकी बियॉन्ड बाउंड्री, तो थोड़ा बहुत पाकिस्तान का एरिया भी आ जाएगा ये देख रहे हैं अपन, ठीक है, थोड़ा बहुत श्रीलंका का एरिया भी आ गया, बांग्लादेश का एरिया भी आ गया, तो ये एक तरह से पोजिशनिंग बता रहा है, ठीक है, ठीक है। तो ये पोजिशनिंग सैटेलाइट है, तो आई होप दिस इज क्लियर। तो 7 सैटेलाइट्स का, 7 सिस्टर्स इन द स्पेस, ठीक है, 7 सिस्टर्स इन द स्पेस का मतलब 7 सैटेलाइट हमने इसके अंदर डाल रखे हैं, ठीक है, पोजिशनिंग करने के लिए, और पूरे इंडिया को ये कवर कर लेंगे, ठीक है। चलिए, अब ऐसा नहीं है कि भाई नाविक हमने ही बनाया हो, ऐसा नहीं है, ठीक है, हमसे पहले 4 लोगों ने पहले बना रखा है, जैसे हम अभी GPS यूज करते हैं USA का,
ठीक है, यूएसए का जीपीएस यूज करता है, अब हम नाविक यूज करने लग जाएंगे, ठीक है, हम अपना यूज करने लग जाएंगे। इसके लिए हमको यूएसए को बहुत सारा मनी भी देना पड़ता है, पैसा भी देना पड़ता है, प्लस यूएसए की दादागिरी, और फिर कभी जीपीएस उसने बंद कर दिया तो फिर कैसे होगा, पूरा सिस्टम ही अपना बिगड़ जाएगा, ठीक है, तो ये भी दिक्कत है, राइट। रशिया ग्लोनेस रशिया का है, गैलीलियो जो है यूरोपियन यूनियन का है, और बीडू चाइना का है। अभी न्यूज में भी है बच्चों, न्यूज के अंदर क्या है कि भाई चाइना का यूज करेगा कौन, कौन यूज करेगा, कौन सी कंट्री यूज करेगा इंस्टेड ऑफ जीपीएस, जल्दी से बताओ, न्यूज पढ़ते होगे तो, कौन सी कंट्री ने डिसाइड करा है कि हम चाइना का बेडू यूज करेंगे इंस्टेड ऑफ जीपीएस। रेहान हुसैन सिंह सर, आई एम कवरिंग योर राइस सीरीज, डू आई नीड टू रेफर एनी अदर सोर्स? देखो सब कुछ कवर करवा ही दिया है, मेन मेन सारा मैंने कवर करवा दिया है, ठीक है, और अब देखो एक बार देख लो, फिर भी जो भी वन ईयर का करंट अफेयर्स उसको देख लेना, सारा आपको मिल ही जाएगा उसके अंदर, बट फिर भी एक दो पॉइंट्स छूट गए हो तो उसको देख लीजिएगा, ठीक है। मेरा पर्पस ये है कि जो भी मैं कराऊँ ना उसको बहुत अच्छे से कवर कराऊँ, ठीक है, जिससे कि आपको उसके अंदर प्रॉब्लम ना आए एटलीस्ट, ठीक है, तो मैंने यही अप्रोच रखा है, तो उसके अंदर आप देख लीजिएगा, वैसे तो सारा ही कवर कर दिया ऑलमोस्ट, ठीक है। पाकिस्तान है ना, पाकिस्तान इज डूइंग दैट वन, ठीक है, तो पाकिस्तान की आज बहुत बुरी तरह हालत खराब हो रखी है अभी, पता है आप लोगों को, अगर आपको नहीं पता है तो आज क्लास में आ जाना 9 PM की क्लास में, ठीक है, अनअकैडमी एप्लीकेशन पे होगी, वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, 9 PM पर आ जाना, आपको पता लग जाएगा पाकिस्तान आज, मतलब उसके अंदर अपन इंडियन एक्सप्रेस का मैराथन सेशन ले रहे हैं, एक वीक का मैराथन सेशन लेंगे, राइट। सो पाकिस्तान अभी बहुत संकट में है, ठीक है, तो ये समझो कि अभी पाकिस्तान ने क्या डिसाइड करा है कि चाइना का यूज़ करेंगे जीपीएस हटाकर, ग्लोबल पोजिशनिंग सैटेलाइट किए गए, हम चाइना का यूज़ करेंगे बीडू, ठीक है, तो ये तो बिल्कुल याद रखिएगा, ये आ सकता है मैथ ऑफ ऑनलाइन के अंदर। इंडिया पोजिशन नाविक क्या है, इंडिया पोजिशनिंग सिस्टम इज कॉल्ड द नाविक विद इंडियन कॉन्स्टिलेशंस, ठीक है, कॉन्स्टिलेशंस मतलब जस्ट 7 सैटेलाइट्स है, वो पूरा इंडिया को कवर कर लेगा, तो अपन जीपीएस सिस्टम अपन यूज करेंगे। तो IRNSS भी बोलते हैं इसको, कैन प्रोवाइड स्टैंडर्ड पोजिशनिंग सर्विसेज टू ऑल द यूजर्स एंड इनक्रिप्टेड रेस्ट्रिक्टेड सर्विस। अभी आप अभी देखो जीपीएस अपन यूज कर रहे थे तो पूरा हमारा इंडिया के ऊपर, देखो जीपीएस के हमारे नाविक के अंदर कितने सैटेलाइट है, 7 सैटेलाइट्स हैं, ठीक है, जीपीएस के अंदर 24 सैटेलाइट्स है, वो पूरे वर्ल्ड को देख रहा है, ठीक है, उसका जीपीएस हर वर्ल्ड की हर पोजीशन को देख सकता है, ठीक है, पूरे वर्ल्ड की पोजीशन को देख सकता है, ठीक है, जीपीएस, दैट्स व्हाई इट इज नोन एज ग्लोबल, इट इज नोन एज इंडियन, ठीक है, तो ये समझ में आ रहा है, तो वो तो हर देख, तभी तो पाकिस्तान उसको यूज कर सकता है, हम यूज कर सकते हैं, क्योंकि उसके सैटेलाइट्स जो है पूरे ग्लोब को देख रहा है वो पूरा, राइट, हमारा सिर्फ हमारी कंट्री को देख रहा है, राइट, और आसपास थोड़ा सा दिख रहा है, वो सब दिख रहा है, ठीक है, आसपास के एरिया के देख, तो अगर हम कोई ऐसी टेक्नोलॉजी यूज करेंगे जिससे हमारी कंट्री के ऊपर क्या होगा, कंट्री के ऊपर हर चीज का पता चल जाएगा, ये सब चीजें उसकी यूज कर रहे हैं हम, और किसी टाइम पे उसने उसने क्या कर दिया, उसने हमको यूज करने से मना कर दिया, ठीक है, तो हमको प्रॉब्लम में आ रहेंगे, ठीक है, तो ये हमारा जो होगा वो बहुत ही इनक्रिप्टेड होगा, रेस्ट्रिक्टेड सर्विस टू ऑथोराइज यूजर, सिर्फ ऑथोराइज यूजर से इसको यूज कर पाएंगे, ठीक है। IRNSS हैज ए पोजिशन एक्यूरेसी बेटर देन 20 मीटर्स इन द प्राइमरी सर्विस एरिया, तो इसका एक्यूरेसी भी बहुत अच्छा होगा, राइट। एप्लीकेशन, अब ये सारी एप्लीकेशन है बच्चों, देखो जीपीएस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, और नाविक इज ऑल्सो पीएस, एक पोजिशनल सैटेलाइट है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है डिजास्टर मैनेजमेंट में, व्हीकल ट्रैकिंग के अंदर, टेरेस्ट्रियल एरियल एंड मैराइन नेविगेशन, प्रिसाइज टाइमिंग, ठीक है, ये सब चीजें करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट, आपको पता है जीपीएस डे टू डे लाइफ के अंदर कितना इंपॉर्टेंट रहता है, राइट। तो रीजनल नेविगेशन सैटेलाइट कैन प्रोवाइड एक्यूरेट पोजिशनिंग इन्फॉर्मेशन, 1500 किलोमीटर याद कर लो, बिल्कुल अच्छे से याद कर लो, 1500 किलोमीटर, इस पर क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है, फिर मत बोलना सर इतना डेटा पे क्वेश्चन आ रहा था, ये इंपॉर्टेंट है ना भाई, कितना कवर कर रहा है ये तो इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए 1500 किलोमीटर इज इंपॉर्टेंट, राइट। चलिए, वाई इन द न्यूज, अभी न्यूज में क्यों है, क्योंकि देखो नाविक को है ना हमारी ग्लोबल स्टैंडर्ड बॉडी होती है जिसको बोलते हैं 3GPP, ठीक है, 3GPP जो है ग्लोबल बॉडी है, ग्लोबल स्टैंडर्ड बॉडी, तो उसने बोला है कि हाँ, उसने नाविक को बोल दिया है कि भाई हाँ ठीक है, इसका भी स्टैंडर्ड हमारे ग्लोबली स्टैंडर्ड से मैच करता है। विच डेवलप्स प्रोटोकॉल्स फॉर द मोबाइल टेलीफोनी हैज अप्रूव्ड द इंडियाज रीजनल नेविगेशन सैटेलाइट नाविक को, उसने क्या करा है, अप्रूव कर दिया है इसने, दैट्स वाई, किसने अप्रूव कर दिया, 3GPP, राइट, तो ये ग्लोबल स्टैंडर्ड बॉडी, 3GPP का मतलब क्या है, थर्ड जनरेशन पार्टनरशिप प्रोजेक्ट, इसके अंदर देखिए बहुत सारे, इसके अंदर क्या होता है, थर्ड जनरेशन पार्टनरशिप प्रोजेक्ट यूनाइट 7 टेलीकम्युनिकेशन स्टैंडर्ड्स, ये स्टैंडर्ड्स है, ठीक है, ये आपको याद नहीं करने, 7 टेलीकम्युनिकेशन स्टैंडर्ड्स होते हैं, तो क्या नाविक उनको फॉलो कर रहा है, हाँ नाविक उनको फॉलो कर रहा है, दैट्स वाई इसके अंदर आ गया ये थर्ड जनरेशन पार्टनरशिप प्रोजेक्ट के अंदर, ये आ चुका है नाविक, इन्होंने क्या करा है, इसको सर्टिफाइड कर दिया कि नाविक इज
इम्पॉर्टेंट, राइट। तो यहां तक समझ में आ गया। नेक्स्ट इज जेमिनी। जेमिनी इंपॉर्टेंट है। जेमिनी के अंदर क्या है, गगन इनेबल्ड मराइन इंस्ट्रूमेंट फॉर नेविगेशन एंड इंफॉर्मेशन। अब ये समझो, देखिए कि जो हमारे फिशरमैन होते हैं, इसको ये समझो, जेमिनी को फिशरमैन जो होते हैं ना, उनको पता नहीं होता, जैसे मान लो यहाँ पर कुछ तूफान आने वाला है, अब फिशरमैन को क्या पता, फिशरमैन जा रहा है फिश लेने, इतने तूफान में फंस गया, मर गया, ठीक है, ऐसा हो सकता है। या फिर कोई मान लो ऐसे फ्लड आ रहा है, ठीक है, तो उसको नहीं पता है, ठीक है। अब फिशरमैन तो क्या है कि इसको इतने इसके पास टेक्नोलॉजी, तो इसके लिए अपन ने गगन इनेबल मैरिन इंस्ट्रूमेंट फॉर नेविगेशन एंड इंफॉर्मेशन, ये जेमिनी एक प्रोग्राम है, ठीक है। इट इज लॉन्च बाय इनक्वाइस, इंडियन नेशनल इंस्टीट्यूट फॉर ओशन इंफॉर्मेशन सर्विसेज एंड एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया। तो इमरजेंसी, देखो, इट विल डिसेमिनेट इन्फॉर्मेशन अबाउट द इमरजेंसी सिचुएशन, कम्युनिकेशन ऑन डिजास्टर वार्निंग्स एंड पोटेंशियल फिशिंग जोन्स, राइट, एंड ओशियन स्टेट्स फोरकास्ट द फिशरमैन, ठीक है। तो फोरकास्ट के लिए और डिजास्टर वार्निंग के लिए, कम्युनिकेशन सैटेलाइट कम्युनिकेशन के लिए होता है। अब ये किसके लिए, ये हर एक के लिए नहीं, आपके लिए, मेरे लिए नहीं है, फिशरमैन के लिए, सिर्फ एक्सक्लूसिवली डिजाइन फॉर द फिशरमैन। तो ऐसे याद रखो, जेम्स खा रहे हैं फिशरमैन, ठीक है। तो जेमिनी इज एक्सक्लूसिवली फॉर फिशरमैन, गगन इनेबल्ड मैरिनर्स इंस्ट्रूमेंट्स फॉर नेविगेशन एंड इन्फॉर्मेशन, जिससे उनको पहले इन्फॉर्मेशन मिल जाए इमरजेंसी सिचुएशन के अंदर, कम्युनिकेशन ऑन डिजास्टर वार्निंग्स, पोटेंशियल फिशिंग जोन्स, ओशन स्टेट फोरकास्ट, इन सब के लिए, ठीक है। दिस इज फॉर द फिशरमैन। आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन। इनक्वाइस क्या है, इनक्वाइस और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया बना रहा है, तो इनक्वाइस के बारे में पूछ सकते हैं। तो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंदर इनक्वाइस आता है, इंडियन नेशनल सेंटर फॉर द ओशन इंफॉर्मेशन सर्विस, ठीक है, 1999 के अंदर बना था। ऑटोनोमस बॉडी है, ऑटोनोमस बॉडी को समझते हो ना, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंदर, पर ऑटोनोमस मतलब डे टू डे एक्टिविटीज के अंदर ये इंटरफेयर नहीं करती है, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस, टू प्रोवाइड द बेस्ट पॉसिबल ओशन इंफॉर्मेशन। अब ओशन इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा, ये ओशन इंफॉर्मेशन सर्विस है, ठीक है। तो ओशन इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा बेस्ट पॉसिबल, कि जिससे कि साइंटिफिक कम्युनिटी और इन सबको फायदा हो। तो इनक्वाइस और AAI ने, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने मिलकर क्या बनाया, मिलकर जेमिनी बनाया, ठीक है। नेक्स्ट इज न्यू स्पेस इंडिया, ठीक है। आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन। व्हाट इज जेमिनी, जेमिनी को अपन याद रखना है कि फिशरमैन के लिए है सिर्फ, ठीक है। तो फिशरमैन जेम्स खाकर फिश यूज कर रहे हैं, ठीक, फिश को मतलब फिश को, फिश की नेटिंग कर रहे हैं, मतलब फिश को नेट के अंदर ले रहे हैं, राइट। तो नेक्स्ट इज फिशिंग कर रहे हैं, सिंपल। न्यू स्पेस इंडिया क्या होता है, ये समझते हैं। न्यू स्पेस इंडिया, देखिए, न्यू स्पेस इंडिया एक कमर्शियल ब्रांच है, ठीक है, कमर्शियल ब्रांच है, और कमर्शियल आर्म है किसकी, इसरो की। अब आप ऐसे बोलोगे, सर इसरो की तो हमने कमर्शियल आर्म सुना था अंतरिक्ष, तो ये न्यू स्पेस इंडिया क्या है, अंतरिक्ष ही, नहीं, अंतरिक्ष जो थी ना, अब इसको ध्यान से सुनो, इस पर क्वेश्चन आता है, अंतरिक्ष जो है ना बच्चों, अगेन आई एम सेइंग, इस पे क्वेश्चन आता है, अंतरिक्ष जो होगा वो फॉरेनर्स के लिए होगा, ठीक है। कमर्शियल आर्म का मतलब क्या होता है, जिससे कि पैसा है भाई, इसरो के पास पैसा है इसलिए कमर्शियल आर्म हो गया। कि जैसे इसरो के पास टेक्नोलॉजी है कि भाई PSLV है, GSLV प्लस किसी का सैटेलाइट लॉन्च करना हो तो हमारे पास लेकर आ जाओ, हमारा GSLV जा रहा है ऊपर तो तुम्हारा सैटेलाइट लेकर चला जाएगा, छोड़कर आ जाएगा। जैसे कि मान लो तुम बाइक से जा रहे हो, बाइक से जा रहे हो कहीं पर, इंस्टीट्यूट पे जा रहा है बाइक पे, तो कोई किसी को पीछे बिठा लोगे बाइक पर और बाइक से इंस्टीट्यूट तक उसको भी छोड़ दोगे तुम, ठीक है, उससे कुछ पैसे ले लोगे। ऐसे ही हमारा जो है इसरो करता है कि भाई हमारा जा रहा है ऊपर, ठीक है, ऊपर जा रहा है हमारा, हमारा ऑर्बिट के अंदर सेट करके आ रहे हैं हम, ठीक है, तो आपको लगाना है तो आप भी लटकाओ तो उसके ऊपर, हमारे बिल्कुल लेमैन लैंग्वेज में बता रहे हैं आपको, लॉन्च व्हीकल पे लगा दीजिए तो आपको छोड़ कर जाएगा, पर थोड़े से पैसे दे देना। तो दैट इज नोन एज कमर्शियल आर्म, किसी के लिए PSLV GSLV बना दिए, छोटे छोटे PSLV GSLV, दैट इज नोन एज कमर्शियल आर्म, कि हमारी कमाई भी हो गई इससे, ठीक है। तो दैट इज नोन एज इसरो, ठीक है, इसरो का कमर्शियल आर्म, राइट। Is this clear? This is known as what? This is known as ISRO commercial arm, right? अब commercial arm ISRO की दो तरह की है, देखो बच्चों, एक commercial arm है, एक अंतरिक्ष और न्यू स्पेस इंडिया। अंतरिक्ष और न्यू स्पेस इंडिया, न्यू स्पेस इंडिया जो है ना, that is what? That is the फॉर द डोमेस्टिक पर्पस, डोमेस्टिक प्लेयर्स के लिए है, ठीक है। जैसे मान लो कोई कंपनी है, उसको कोई कंपनी है जो कि ये सब बनाता है, तो उसको PSLV GSLV बनाने में मदद कर दिया, स्मॉल PSLV GSLV, जिससे कि सैटेलाइट के लॉन्च करने के लिए, राइट। तो अंतरिक्ष है फॉरेनर्स के लिए, ये बिल्कुल याद रखिएगा। तो ये कमर्शियल आर्म है न्यू स्पेस, दैट इज फॉर द वट, दैट इज फॉर द डोमेस्टिक पर्पस, राइट। तो रिसेंटली इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन इनॉग्रेटेड, अभी बनाई कमर्शियल आर्म न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड, ठीक है, इन बैंगलोर, ठीक है। और ये क्या, इट एम्स
to use research and development carried out ISRO over the 3 years for commercial purpose through the Indian industry partners. ये बहुत important है, Indian industries partner. अंतरिक्ष जो है that is for the foreigners, ये Indian industry partners के लिए, right? तो इट डिफर्स फ्रॉम द इसरोज एग्जिस्टिंग कमर्शियल आर्म अंतरिक्ष कॉर्पोरेशन, बिकॉज अंतरिक्ष जो है वो फॉरेन कस्टमर्स के लिए, ये लोकल इंडस्ट्रीज के लिए, न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड जो है दैट इज फॉर द लोकल इंडस्ट्रीज फॉर द स्पेस मैन्युफैक्चरिंग, राइट? तो मैन्युफैक्चरिंग एंड प्रोडक्शन ऑफ द स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ठीक है, और PSLV, ठीक है, स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल और स्मॉल PSLV बनाने के लिए, तो उसको कमर्शियल को कभी जरूरत पड़ेगी, ठीक है, तो उसके लिए ये न्यू स्पेस एजेंसी बनाएगी. अब ऐसा नहीं बनाएगी, फ्री में बना देगी, इनसे पैसे लेगी कमर्शियल आर्म में, ठीक है. तो चलो बच्चों, थोड़ा सा और बचा है अभी, अभी अपना नेक्स्ट क्लास है 9 PM पर, तो अभी अपन यहीं पर इसको क्लास को ऑफ करते हैं, कल यहाँ से कंटिन्यू कर देंगे. 9 PM पर अभी एक क्लास है, दैट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्लास, ठीक है, क्योंकि उसके अंदर एक वीक का आपका मैराथन सेशन ले रहे हैं हम, किसका, इंडियन एक्सप्रेस का, वो आपको पढ़ना है. तो दोज हु वांट टू जॉइन दिस वन कैन जॉइन दिस दैट क्लास, ठीक है, और ये सब चीज़ें अपन कल के लेक्चर में पढ़ लेंगे, ठीक है, काफ़ी कुछ बच गया आज, ठीक है. सो this is what, this is the charge sheet. For 1 year it will cost you around 44,000 and for 2 years it will cost you around 64,000 if you join the Unacademy Plus, ठीक है. देखिए Unacademy Plus is very very important, जितनी जल्दी इसको ज्वाइन करोगे उतना फायदा होगा. जैसे prelims कोई कर रहा है, ठीक है, उसको mains का भी मिल जाएगा, एक prelims का test series भी इसके अंदर मिल जाएगा, ठीक है. prelims का test series plus prelims का batch, तो आप क्या ज्वाइन करोगे तुम, अब तो आ ही गया prelims पर, उसके test series से आप बहुत अच्छे से अपने test series से preparation कर सकते हो. तो अगर आप प्रीलिम्स के बाद ज्वाइन करते हो उसको, ठीक है, Unacademy Plus को प्रीलिम्स के बाद ज्वाइन करते हो, तो क्या होगा, तो उसमें आपको फिर प्रीलिम्स का बेनिफिट नहीं मिलेगा, सिर्फ मेंस में इसका बेनिफिट, क्योंकि प्रीलिम्स के बाद तो आप मेंस की तैयारी करेंगे ना, राइट. तो इफ यू वांट टू यूज देन यूज दिस वन, दिस कोड यूज दिस कोड लाइव डीवी टू गेट द 10% डिस्काउंट. 10% डिस्काउंट के लिए लाइव डीवी कोड यूज करो और आपको इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर 10% डिस्काउंट मिल जाएगा, प्लस माय गाइडेंस आल्सो कि कैसे इस वक्त, ये बहुत क्रूशियल है, गाइडेंस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कैसे इसको यूज करना है दैट इज आल्सो इंपॉर्टेंट, ठीक है, कैसे इस प्लेटफॉर्म को यूज करना है, ठीक है. तो आई विल लेट यू नो ईच एंड एवरीथिंग अबाउट दैट वन. तो यूज दिस कोड लाइव डीवी एंड दिस आर द डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज, यू कैन सी दैट वन, एंड इन ए सिंगल सब्सक्रिप्शन यू विल गेट अनलिमिटेड बेनिफिट्स, यू विल गेट प्रीलिम्स ऑप्शनल मेंस, 80 प्लस टॉप एजुकेटर्स आर देयर, प्लस देयर टेस्ट सीरीज इज आल्सो प्रोवाइडेड बाय दिस वन, ठीक है. सो एक नया चैनल अपन ने लॉन्च करा है, देखो बच्चों, Unacademy की जो सारी इन्फॉर्मेशन होगी वो इस चैनल पर आएगी, सारी PDF जो होगी वो इस चैनल पर आएगा. तो प्लीज ज्वाइन दिस चैनल, ठीक है, एंड इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन कॉल मी. ठीक है, बाय बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे.